اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں اللہ کے بابرکت نام سے جو رحمان ہے رحیم ہے غفار ہے ستار ہے مسبب الاسباب ہے الحمدللہ سما الحمدللہ معجز سخن ادبی فرم کے زیر اہتمام مشاعرہ نمبر 475 لیے میں آپ کا میزبان نسیم شیخ کراچی سے حاضر خدمت میری جانب سے سلام عقیدت سلام محبت قبول کیجیے دوستو موجود سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام مشاعروں کا سلسلہ جاری و ساری ہے الحمدللہ آج ہم اس کرونائی گھٹن زدہ ماحول میں جہاں ہمارے سینئر شعرا کرام بزرگ اساتذہ گھروں میں مقید ہیں اور افسوسناک صورت حال ہے کہ بہت سے سینئر شعرا کرام اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے راستے آسان کرے قبر کے گہوارے کو قبر کو جنت کا گہوارہ بنائے اور ان کی منزلیں آسان کرے انہیں جوار رحمت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور بہت سے احباب ہمارے بیمار بھی ہیں علیل بھی ہیں اور اس کرونائی گھٹن کا سامنا کر رہے ہیں کراچی کی صورتحال انتہائی کشیدہ ہے اومیکرون بہت زیادہ تیزی سے پھیل رہا ہے گھر گھر میں یہ کیفیت ہے اللہ تبارک تعالیٰ اپنا کرم اور فضل ہم سب پر نازل فرمائے اور اس مصیبت کی گھڑی میں ہم جتنا بھی ہو سکے کہ ہم جو ہے ایسے کام کر سکیں جو ہمارے لیے یادگار بن سکیں جو ہمارے ہونے کی نشانی دنیا اردو کے چہرے پر یا دنیا فانی میں موجود رکھے اور ہمارے کام ہمارے لیے یقیناً آسانیوں کا سبب بنے ہم وہ کام یہاں انجام دیں جو ہمارے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنے موجود سخن ادبی فورم کے اس پلیٹ فارم سے میں پیغام یہ دیتا ہوں کہ اپنے بڑوں کی عزت کریں اپنے اساتذہ کی عزت کریں اپنے چھوٹوں پر دست شفقت رکھتے ہوئے انہیں راستے دیں اور ایسی کوئی بات نہ کریں جس سے کسی کی دل آزاری ہو پھر بھی بشری تقاضے ہیں انسان اگر غلطی کوتاہی خامی کوئی ایسی ہو جاتی ہے تو اپنی غلطی کو تسلیم کرنے کا حوصلہ بھی پیدا کریں یقیناً وسعت قلبی کا مظاہرہ ہمارے دوست یا ہمارے سخن ادبی اے فورم کے پلیٹ فارم پر مستقل کر رہے ہیں اور ایک گفتگو ہوتی ہے خوش انداز ہم ادبی گفتگو کرتے ہیں ایک شیریں بیانی سے ایک بہت عمدہ انداز سے ہم جو ہے یہاں سوال اٹھاتے ہیں اپنے اشعار سناتے ہیں اور یقیناً جب ادبی گفتگو ہوتی ہے تو ہمارے احباب کے ساتھ ساتھ بہت سی سماعتیں جو دنیا بھر میں ہمیں سماعت کر رہی ہوتی ہیں وہ اس سے استفادہ کرتی ہیں اور یقیناً موجود سخن ادبی فورم کی یہ محفلیں قابل قدر ہیں اور اس لحاظ سے نہیں کہ یہاں صرف شعر و سخن ہی ہوتا ہے ہم ایک دوسرے کو شعر سنا کر داد لیتے ہیں ایسا نہیں ہے بلکہ یہاں ادبی طور پر گفتگو بھی کرتے ہیں کوئی اگر ایسا شعر کے اندر لفظ آ جاتا ہے اس لفظ پہ بھی ہم گفتگو کرتے ہیں اگر کوئی شعر میں ایسی کوئی خوبی یا خامی ہم دیکھ لیتے ہیں تو ہم اس پر بھی گفتگو کرتے ہیں اور ہماری گفتگو دلائل پر مبنی ہوتی ہے ہم دلیل اگر جس کی نہ ہو ہم اس گفتگو کو خارج کر دیتے ہیں اپنی گفتگو سے یعنی کہ ہم یہاں بحث نہیں کرتے بلکہ ہم باقاعدہ طور پر دلائل کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں اور ہمارے دوست جو یہاں اس گفتگو کا حصہ بنتے ہیں وہ یقیناً وسعت قلبی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے موجود سخن ادبی فورم ایک ادارہ ہی نہیں بلکہ ایک ایسا ڈرائنگ روم ہے جہاں ہم ایک دوسرے کی تربیت بھی کر رہے ہیں ایک دوسرے سے سیکھ بھی رہے ہیں انداز گفتگو بھی اٹھنا بیٹھنا بھی طور طریقے بھی یعنی کہ ہم روایت سے جڑ کر روایت کو اپنے اندر اتار رہے ہیں موجود سخن ادبی فورم کے یہ مشاعرے جاری اور ساری ہیں اس کرونائی گھٹن زدہ ماحول میں ہم نے کوشش کی ہے کہ اپنے سینئر شعرا کرام بزرگ اساتذہ کو اس کرونائی گھٹن زدہ ماحول میں چند لمحات قیمتی لمحات خوشیوں کے لمحات انہیں ہم مہیا کر سکیں اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس قابل کیا کہ ہم یہ لمحات انہیں مہیا کرنے میں قابل ہو سکیں موجود سخن ادبی فورم کے مشاعرے بہت سے مشاعرے تاریخ ساز مشاعرے رہے 475 مشاعرے کہنے کو بہت آسان ہے مگر الحمدللہ آج ہم 475ویں مشاعرے کا پنڈال سجا رہے ہیں اور کچھ دیر میں انشاءاللہ تعالی دنیا اردو کے معتبر حوالے ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گے اور اپنے اشعار سے ہماری سماعتوں میں یقیناً میں کہتا ہوں کہ آپ کے اشعار سے ہماری تشنہ سماعتوں کو سیراب کریں گے یقیناً یہاں ہم ایک دوسرے کو سرمائے دید بھی لگاتے ہیں سرمائے دید سے مراد یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھ بھی لیتے ہیں اس نشریاتی سلسلے کے توسط سے اور پھر ہم یہاں گفتگو بھی کرتے ہیں حال احوال بھی لیتے ہیں اپنے اشعار بھی سناتے ہیں اور بالکل ایسا ماحول ہوتا ہے ایک گھر کا ماحول ہوتا ہے سلسلہ جاری و ساری ہے
और इकबाल अहमद, इकबाल मसूदी हुनर अस्सलाम वालेकुम कह रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम। शमीम चौधरी अस्सलाम वालेकुम कह रही हैं, वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला तवाना रखे शमीम चौधरी आपको। अशरफ बाबा कह रहे हैं, शीरी ब्यां फ़ख्रे पाकिस्तान। अरे मेरा भाई अशरफ बाबा, जनाब नसीम शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। जम्मू कश्मीर से अशरफ बाबा, मोहब्बत करने वाली शख्सियत, हमें सलाम पेश कर रहे हैं, वालेकुम अस्सलाम। सलामत रहें। और मौज सुखन अदबी फोरम का सिलसिला हम इंशाल्लाह ताला कुछ ही देर में अपने दोस्तों को दावत देंगे स्टेज पर, और फिर तलावत कलाम पाक, और हम जो है बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलदस्ते नात पेश करते हुए हम अपने मुशारे का आगाज करेंगे। हमारे साथ दोस्त जुड़ना शुरू हो गए, दुनिया उर्दू के मौत पर हवाले यकीनन हमारे साथ होंगे, मैसेजेस का सिलसिला भी चल रहा है। राना खालिद महमूद अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह खालिद भाई, बिल्कुल ठीक ठाक। और जावेद अहमद खान, जावेद महाराष्ट्र हिंदुस्तान से सलाम अर्ज है, वालेकुम अस्सलाम। और हमारे साथ बहुत से अहबाब ऐसे जुड़ते हैं जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं, यकीनन ये हमारे दुनिया उर्दू के मोतबर हवाले हैं, ये हमारे प्यार करने वाले दोस्त हैं, और ये ऐसी दोस्तियां नहीं हैं कि हम इन्हें इग्नोर कर सकें, या हम इन्हें हम जो है किसी ऐसे खाने में डाल सकें जिसे हम कहते हैं कि खाना खैर में हम इन्हें रखते हुए इन्हें मोहब्बतों और अकीदतों से हम शामिल मुशायरा करते हैं। आज हमारे साथ बहुत से ऐसे दोस्त भी हमारे साथ शामिल हो रहे हैं होंगे जो हमारे लिए बाइस फ़ख्र हैं, और यकीनन इनसे हमारी मुलाकात फेसबुक तक रही, मगर इस नशरियात का हिस्सा अब वो बन नहीं सके किसी वजूहत के बिना पर। और यकीनन हम हमारे साथ शामिल होते हैं और होते रहेंगे, और इसी तरह जैसे मैं एक बात करता हूँ कि अभी हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे पास इस हमारी स्टेज पर मौजूद हैं कराची से रिफत इस्लाम सिद्दीकी भाई, पहली बार हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, फेसबुक के हमारे फ्रेंड हैं और बहुत खूबसूरत शायरी करते हैं और सीनियर हैं, एक मोहब्बत करने वाली शख्सियत है रिफत इस्लाम सिद्दीकी, खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रिफत भाई, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने एंटर किया मुझे, पहली दफा हाजिर हो रहा हूँ आपकी मजलिस में जी। और रिफत भाई आप यकीन कीजिएगा कि मैं जितना इस वक्त खुशी महसूस कर रहा हूँ वो मैं बयान नहीं कर सकता, मेरे पास लफ्ज नहीं है, लफ्ज छोटे पड़ जाएंगे। आपसे हमारी हवाले से मुलाकात रहती है, फेसबुक पर मुलाकात रहती है, आपके बहुत मोहब्बत भरे कमेंट्स मिलते रहते हैं, और आज आप हमारे साथ शामिल हुए ये मेरे लिए मौज सुखन के लिए यकीन कीजिएगा कि भाई से खुशी है। ये बताइए आप इस वक्त कहाँ हैं, किस शहर में? मैं कराची में हूँ जी। तो कराची में होके आपसे मेरी मुलाकात नहीं हो पाई बनफ्स नफीस, ये मेरी बदकिस्मती है, मेरी बदकिस्मती है बिल्कुल। कराची में कहाँ होते हैं भाई आप? मैं ये अस्फहानी रोड जो है ना उसके करीब है। लो मैं यहाँ रब मेडिकल सेंटर पे गुलशन में होके मुलाकात नहीं हुई है। बहरहाल आपसे इंशाल्लाह ताला अनकरीब मुलाकात करेंगे, मुलाकात भी होगी, और आपको हम जो है मौज सुखन के इस आलमी प्लेटफॉर्म पर खुश आमदीद कहते हैं। इंशाल्लाह ताला हम अपने मुशारे का आगाज तलावत कलाम पाक और बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलदस्ता नात पेश करने के बाद करेंगे, और फिर आपसे गुफ्तगू भी करेंगे और आपसे अशार भी सुनेंगे। हमें ज्वाइन किया है बहुत ही प्यारी बहन हमारी वजीराबाद से, एक नटखट चुलबुली में इनको अक्सर कहता हूँ मोहब्बत में, शाइस्ता कंवल अली। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं शाइस्ता? वालेकुम सलाम, अल्लाह का शुक्र है ठीक ठाक हूँ जी। और शाइस्ता आज हमारे साथ पहली बार शामिल हो रहे हैं, रिफत इस्लाम सिद्दीकी भाई, उन्हें हमने खुश आमदीद कहा है, और आप भी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रिफत भाई। वालेकुम सलाम, खुश आमदीद। और हमारे साथ सलामत रहे जी दिल्ली हिंदुस्तान से हमारे साथ मौजूद है निगार बानो नाज। अस्सलाम वालेकुम निगार, कैसे? वालेकुम अस्सलाम नसीम भाई, मैं ठीक ठाक हूँ, और अल्लाह के फजल करम से आप भी ठीक ठाक होंगे जी। यहाँ काफी ठंड है दिल्ली में, बहुत ठंड है। अच्छा तो क्या हो गया? तो हमारे यहाँ भी ठंड है, हमारे यहाँ तो ऐसी तेज हवाएं चल रही हैं कि मैं क्या बताऊं। यहाँ भी वही हाल है
यहाँ तो ऐसी तेज हवाएं चल रही हैं, और इन हवाओं के साथ साथ जो है वो कुछ खुनकी भी बढ़ गई है कराची के अंदर। कराची का मौसम क्योंकि अपना नहीं होता, तो ये मौसम जो है वो बस अल्लाह ताला अपना करम करे, अपना फजल करे सबको। और यहाँ कराची में नजला जुकाम बुखार की जो कैफियत है वो घर घर है, और मैं भी इसी का शिकार हूँ, और बहुत से अहबाब भी हमारे इसी का शिकार है। अल्लाह ताला सबको सेहत कुल्ली अता फरमाए, और यकीनन मस्जिद जुबान अदबी फोरम अपने दौर के ऊपर कोशिश कर रहा है मोहब्बतें बिखेरने की, अपने बाप से मुताबिक कराने की, और ये सिलसिला इंशाल्लाह ताला हम चलता रखेंगे इसको। और रिफत भाई आपकी इजाजत से हम जो है अपने मुशायरे का आगाज करने जा रहे हैं, तिलावत कलाम पाक समाप्त करेंगे, और फिर इंशाल्लाह ताला हम बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुलदस्ता नात पेश करते हुए हम सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आइए समाप्त करते हैं तिलावत कलाम। औज़ु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله، تلاوة كلام پاک ہم نے سماعت کی، اور اب بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ایک خوبصورت نعت تمام کرتے ہیں، اور پھر انشاءاللہ تعالی ہم اپنے شریف محفل کا آغاز کریں گے۔ دوست ہمارے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور دوست بھی ہمارے ساتھ جڑنا شروع ہو چکے ہیں، انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں ہم یہاں اپنے باقاعدہ طور پر مشاعرے کا آغاز کریں گے، شعر و سخن کی محفل کا آغاز کریں گے، ایک دوسرے سے سماعت کرائیں گے اپنے اشعار، یعنی عرقِ اشعار سے ہمیں ایک دوسروں کی تشنا سماعتوں کو سیراب بھی کریں گے، دوستوں سے گفتگو بھی کریں گے، میسج بھی شامل کریں گے، اور سلسلے کو ہم چلائیں گے موجز سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام، اشارہ نمبر 475۔ آئیے سماعت کرتے ہیں خوبصورت نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ گل عذر و خطا مختار، نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را، بلبل ز تو آموختہ، شیری سخنی را سخنی را سخنی را سخنی را، گل از رخ تا مختا، نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را، ہر کس کے لبے لال ترا، دیدہ بدل گفت ہر کس کے لبے لال ترا، دیدہ بدل گفت
حقاک چه خوش کندا عقیق یمنی را یمنی را یمنی را یمنی را حقاک چه خوش کندا عقیق یمنی را یمنی را یمنی را یمنی را خیات ازل دو خدا بر قامت زیبا خیات ازل دو خدا بر قامت زیبا در قد توی جامعه سر و چمنی را چمنی را چمنی را چمنی را در قد توی جامعه سر و چمنی را چمنی را چمنی را چمنی را از جامیه بیچارا رسانید سلام از جامیه بیچارا رسانید سلام بر درگاه دربار رسول مدنی را مدنی را مدنی را مدنی را بر درگاه دربار رسول مدنی را مدنی را مدنی را مدنی را گل از رخ تا مخ تا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را بلبل ز تو مخ تا شیری سخنی را سخنی را سخنی را سخنی را گل از رخ تا مخ تا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را کیا کہنے سبحان اللہ سبحان اللہ نور الدین عبد الرحمن المعروف الجامی خوبصورت کلام حضرت جامی رحمت اللہ علیہ کا اور کیا خوبصورت کلام ہم نے سماعت کیا النگار ناز بانو یہ ہمارے ساتھ موجود ہیں رفعت اسلام صدیقی موجود ہیں شائستہ قنول عالی سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا شجاع الزماں خان شاد بھی انشاءاللہ تعالیٰ کچھ دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے دوستوں کو ہم نے لنک بھیج دیے ہیں اور یقیناً اس لنک کو فالو کرتے ہوئے ہمارے ساتھ کچھ دوست شامل ہوں گے اور ہم ان سے گفتگو بھی کریں گے اشعار بھی ان کے سنیں گے اور ایک سلسلے کو ہم آگے کی جانب بڑھائیں گے طارق شہاب بھی لاہور سے انشاءاللہ کچھ دیر میں ہمیں جوائن کر لیں گے کامران نذیر بھی ہمیں لاہور سے جوائن کر لیں گے اور اسی طرح سلسلہ ہمارا چلتا رہے گا اور آج معجز سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام جو ہم نے 10 روزہ جشن کا اعلان کیا تھا اس کا آخری دن ہے اور انشاءاللہ تعالی پھر ہم ریگولر نشریات اپنی جو ہے وہ اس کا سلسلے کو ہم جاری اور ساری رکھیں گے منگل کو ہمارا طرحی مشاعرہ انشاءاللہ تعالی ہوگا جس کا مصرع جو ہے وہ ہم دے دیں گے دوستوں کو جو مدعو کریں گے جن احباب کو ہم انہیں طرحی مصرع دے دیں گے مجھے سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام مشاعرہ نمبر 475 کا آغاز کرتے ہیں میں بحیثیت ناظم اپنے کلام سے نگار ناز بانو آپ کو شاید میری آواز نہیں آ رہی ہے انٹرنیٹ کے کچھ مسائل ایسے ہیں جو آ رہی ہے آواز نگار کو بالکل آواز آ رہی ہے بالکل صاف آواز آ رہی جی بالکل کیونکہ آپ کا بالکل کیمرہ ساکت ہوا ہوا تھا تو اس وجہ سے
शाइस्ता कंवल आली भी इंटरनेट के मसाइल का शिकार हैं और दोस्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। जावेद अहमद खान जावेद महाराष्ट्र से सलाम कह रहे हैं। नदीम मलिक नौजवान शायर माशाल्लाह हौसला अफजाई के, और राना आसिफ अली जावेद भी सलाम कह रहे हैं। मोहब्बतों भरा सलामत रहें राना आसिफ अली जावेद। रिफत भाई मुशायरे का हम आगाज करते हैं और मैं अपने अशार से, शाइस्ता कंवल आली आप भी माइक खोल लें ताकि थोड़ा सा शोर वुल हो, ताकि हमारे अहबाब जो हैं वो जाग सकें और वक्त पर। जी जी मैं मौजूद हूँ। जी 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 तो ये देखिएगा कि मेरी किताब नक्शे पाए गालिब, गालिब की जमीनों में पूरी किताब और उसकी एक गजल के, यहाँ अच्छा है क्या और है बुरा क्या। रिफत भाई यहाँ अच्छा है क्या और है बुरा क्या, सराए जीज तब ये सोचना क्या, यहाँ अच्छा है क्या और है बुरा क्या। निशाते निशाते आमदे फसले बहारा, वाह वाह क्या कहने, निशाते फसले बहारा, करेगा करेगा हिजर का अब खातिमा क्या, वाह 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 क्या कहने, क्या आमदे फसले बहारा, करेगा हिजर का खातिमा क्या। और मुझे लाई है दुनिया में मुरादें, अरे मुझे लाई है दुनिया में मुरादें, दुआ मांगी थी अल्लाह ताला औलादे नरीना अता फरमा दे, या अल्लाह औलादे नरीना अता फरमा दे, ये मन्नतें वो चादरें वो मजारों पे चादरें वो सदकात खैरात, क्योंकि तीन बहनों के बाद पैदा हुआ था, मुझे लाई है दुनिया में मुरादें, बिगाड़ेगी मेरी ये बद्दुआ क्या। अरे मैं तो जवाब पैदा कर रहा हूँ शाइस्ता के, मुझे लाई है दुनिया में मुरादें, बिगाड़ेगी मेरी ये बद्दुआ क्या, और ये आंसू हिचकियां सिसकियों नाले, ये आंसू हिचकियां सिसकियों नाले, न हो तो इश्क करने का मजा क्या, मजा क्या बात न हो तो इश्क करने का मजा क्या। और शेर देखिएगा कि शगफ है शायरी का तो बता दिल, अरे शगफ है शायरी का तो बता दिल, गजल का काफिया तुझ पर खुला क्या। गजल का काफिया तुझ पर खुला क्या। कामरान नजीर ने हमें ज्वाइन किया है लाहौर से, खुश आमदीद कहते हैं, सलाम वालेकुम कामरान भाई कहते हैं। जी वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम, सब दोस्तों को सलाम, वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम। कामरान भाई गजल पेश कर रहा हूँ कि मुझे लाई है दुनिया में मुरादें, बिगाड़ेगी मेरी ये बद्दुआ क्या, ये आंसू हिचकियां सिसकियो नाले, न हो तो इश्क करने का मजा क्या, न हो तो, और शगफ है शायरी का तो बता दिल, शगफ है शायरी का तो बता दिल, गजल का काफिया तुझ पर खुला क्या। वाह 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 क्या बात है। कामरान भाई हमारे कुछ दोस्त हैं, वो अपने आप को मुर्शिद कहलाते हैं ना, मुर्शिद। उनके पीछे लोग लगे रहते हैं मुर्शिद, अरे मुर्शिद, अरे मैंने एक दिन उनसे कहा कि बना फिरता है तू मुर्शिद ये माना, अरे बना फिरता है तू मुर्शिद ये माना, तेरे पीछे कोई अब तक चला क्या, तेरे पीछे कोई अब तक चला क्या। और मैं खुद से पूछता हूँ आजकल ये मोहब्बत में तेरा आखिर बना क्या, क्या कहने भाई, वाह वाह, मोहब्बत में तेरा आखिर बना क्या, वाह वाह। और निगार शाइस्ता कामरान भाई रिफत भाई शेर देखिए, उठी हैं उंगलियां फिर मेरी जानिब,
उठी हैं उंगलियां फिर मेरी जाने मेरी जान सांस मैंने ले लिया क्या। साकी बता पीने का आए फिर मजा क्या। क्या बात है और मक्ता देखिए कि पलट आई है फिर मौजे नसीमी फिर मौजे नसीमी किसी ने फिर मुझे अपना कहा क्या। क्या और है बुरा क्या सराए जी सब ये सोचना क्या। निशाते आमदे फसले बहारा करेगा हिजर का अब खातिमा क्या। सिलसिले को आगे चलाते हैं मौजूद सुखन अदबी फोरम के ज़ेरे एहतमाम निगार नाज़ बानो हमारे साथ मौजूद हैं दिल्ली से। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ निगार नाज़ बानो से कि कलाम शामिल मुशायरा करें। निगार नाज़ बानो जी सर हाजिर करती हैं। तमाम शोरा और शायरात को मेरा मौदबाना सलाम अर्ज है। एक मतला और कुछ अशार यूं है कि ये तेरी मोहब्बत के ही उनवान से जाए। क्या कहने ये तेरी मोहब्बत के ही उनवान से जाए। अच्छा है मेरी जान से जाए। ये तेरी मोहब्बत के ही उनवान से जाए। अच्छा है मेरी जान से जाए। और इतने भी मोहब्बत के मुझे गम ना अता कर। इतने भी मोहब्बत के मुझे गम ना अता कर। चेहरे की जो पहचान है पहचान से जाए। चेहरे की जो पहचान है पहचान से जाए। फिर आके कोई इसको मोहब्बत की हवा दे। फिर आके कोई इसको मोहब्बत की हवा दे। इस घर का तअफ्फुन किसी लोबान से जाए। इसको मोहब्बत की हवा दे। इस घर का तअफ्फुन किसी लोबान से जाए। वीरान है बहुत दिन से जी बहुत बहुत शुक्रिया। वीरान है बहुत दिन से मेरे दिल की हवेली। वीरान है बहुत दिन से मेरे दिल की हवेली। इस दिल की उदासी किसी मेहमान से जाए। इस दिल की उदासी किसी मेहमान से जाए। शायद के पलट आए कभी फसल बहारा। शायद के पलट आए कभी फसल बहारा। अब उसका तसव्वुर दिले वीरान से जाए। ये तेरी मोहब्बत के ही उनवान से जाए। अच्छा है मेरी जान से जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। वो लोबान वाला शेर पढ़िएगा। वाह वाह वाह। फिर आके कोई इसको मोहब्बत की हवा दे। फिर आके कोई इसको मोहब्बत की हवा दे। इस घर का तअफ्फुन किसी लोबान से जाए। इस घर का तअफ्फुन किसी लोबान से जाए। क्या कहने निगार नाज़ बानो बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समाअत में नजर कर रही थी। निगार आपको अभी हम सुनेंगे और रिफत इस्लाम सिद्दीकी भाई आज हमारे साथ पहली बार मौजूद सुखन अदबी फोरम का हिस्सा बने हैं। मैं चाहूंगा कि रिफत भाई से हम थोड़ा सा गुफ्तगू भी करें। और रिफत भाई तबीयत कैसी है पहले ये बताइए आप। जी अल्लाह का शुक्र है बस ये कराची में जब से घर डालू दवाएं चल रही है तो कुछ नजले का असर हो रहा है। ये हर घर के अंदर नजला जुकाम खांसी है और बुखार चल रहा है। जी जी ये कैफियत है। बहरहाल रिफत भाई मौजूद सुखन मैं आपको खुश आमदीद कहते हैं और मैं दरख्वास्त गुजारूं आपसे कि आप अपना कलाम भी शामिल करें। जी जरूर पेश कर सो। ये एक गजल है जी मीर तके मीर की जमीन में कहने की कोशिश की है। जी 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 इरशाद। इस गुमा पर के नई सुबह हो दीदार के साथ। इस गुमा पर के नई सुबह हो दीदार के साथ।
बोरिया हमने बिछाया तेरी दीवार के साथ, दीवार क्या कहने बोरिया, वाह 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 वाह। इस गुमा पर के नहीं सुबह दीदार के साथ, बोरिया हमने बिछाया तेरी दीवार के साथ, और दिल ने एक बार लगाया था तेरे इश्क का रोग, दिल ने एक बार लगाया था तेरे इश्क का रोग, जिंदगी हंस के गुजारी उसी आजाद के साथ। क्या खूबसूरत शेर हो गया भाई, वाह वाह वाह, दोबारा वाह वाह। दिल ने एक बार लगाया था तेरे इश्क का रोग, जिंदगी हंस के गुजारी उसी आजाद के साथ, आजाद के साथ। शेर देखिए कि बोझ इस सर का मेरे तन से जुदा हो जाए, बोझ इस सर का मेरे तन से जुदा हो जाए, एक सितम और जरा हाथ में तलवार के साथ, एक सितम और हाथ में तलवार के साथ, बोझ इस सर का मेरे तन से जुदा हो जाए, एक सितम और जरा हाथ में तलवार के साथ। और शेर देखिए नसीम भाई के, हम कहां गालिब खुशबख्त के मर ही जाते, हम कहां गालिब खुशबख्त के मर ही जाते, यूं तो टकराते रहे सर तेरी दीवार के साथ। हाय हाय वाह वाह वाह, रिफत भाई क्या कहने, वाह वाह वाह। हम कहां गालिब खुशबख्त के मर ही जाते, यूं तो टकराते रहे सर तेरी दीवार के साथ। और इसको क्या कहिए चले आए हरम की जानिब, इसको क्या कहिए चले आए हरम की जानिब, शेख जी जाम लिए जुब्बा और दस्तार के साथ, शेख जी जाम लिए जुब्बा और दस्तार के साथ। इसको क्या कहिए चले आए हरम की जानिब, शेख जी जाम लिए जुब्बा दस्तार के साथ, और उसके होठों पे तबस्सुम है तो माथे पे शिकन, उसके होठों पे तबस्सुम है, तबस्सुम है तो माथे पे शिकन, माथे पे शिकन यानी इकरार का पहलू भी है इनकार के साथ, इनकार के साथ यानी इकरार का पहलू भी है इनकार के साथ। और ले उड़े अहले सियासत भी हसीनों का चलन, ले उड़े, ले उड़े अहले सियासत भी हसीनों का चलन, कभी महफिल में हमारी कभी अग्यार के साथ, महफिल में हमारी कभी अग्यार के साथ, वाह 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 वाह। ले उड़े अहले सियासत भी हसीनों का चलन, कभी महफिल में हमारी कभी अग्यार के साथ, वो जो करते थे कभी दारो रसन की बातें, वो जो करते थे कभी दारो रसन की बातें, अब नजर आते हैं अक्सर शह दरबार के साथ, अब नजर आते हैं दरबार के साथ, वो जो करते थे कभी दारो रसन की बातें, अब नजर आते हैं अक्सर शह दरबार के साथ, शह दरबार के साथ थोड़ा सा। मीर से कोई शिकायत न गिला गालिब से, मीर से कोई शिकायत न गिला गालिब से, हम सुखन फहम है दोनों के तरफदार के साथ, हम सुखन फहम है दोनों के तरफदार के साथ। और शेर है कि अब फकीर आना सदा करके गुजर जाते हैं, अब फकीर आना सदा करके गुजर जाते हैं, कुछ ताल्लुक तो रहे पूछे दिलदार के साथ, क्या कहने क्या कहने। अब फकीराना सदा करके गुजर जाते हैं, कुछ ताल्लुक तो रहे पूछे दिलदार के साथ। और मक्ते की जहमत दे रहा हूं कि मौत बरहक है, मौत बरहक है जरा दिल ही बहल जाएगा, मौत बरहक है जरा दिल ही बहल जाएगा, दो घड़ी बैठ कभी रिफते बीमार के साथ, दो घड़ी बीमार के साथ, क्या कहने बीमार के साथ।
और इस गुमा पर के नई सुबह हो दीदार के साथ बोरिया बिछाया तेरी दीवार के साथ। क्या बात है, क्या बात है। बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे रिफत इस्लाम सिद्दीकी। अभी रिफत भाई आपको हम मजीद सुनेंगे, और हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर इजहार जाहिर ने अचलपुर हिंदुस्तान से। खुश आमदीद कहते हैं, सलाम वालेकुम, कैसे हैं इजहार भाई? इजहार भाई कैसे हैं? काफी दिनों बाद आपने सुरमा दीदार लगाया है हमें। माजरत चाहता हूँ, असल में मसरूफियत ज्यादा है यहाँ पर। डॉक्टर इजहार जाहिर बहुत खूबसूरत लबों लहजे के शायर, और इंशाल्लाह ताला हम समाप्त करेंगे कुछ देर में। हमें ज्वाइन किया है रियाद सऊदी अरब से सोहेल इकबाल ने। अस्सलाम वालेकुम सोहेल भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम जनाब, जी सब दुआएं आपकी। खैर खैरियत से हैं, तबीयत ठीक है? जी, और हमें ज्वाइन किया है इस वक्त फना चिमोगा ने, चिमोगा कर्नाटक से। अस्सलाम वालेकुम फना भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि बरकातहू, अल्हम्दुलिल्लाह मुकरम, अल्लाह का करम है जी। मधुसूदन अदबी फोरम के ज़ेरे तमाम मुशायरा नंबर 475 जारी और सारी है, और रिफत इस्लाम सिद्दीकी भाई कराची से पहली बार शमूलियत कर रहे थे हमारे मधुसूदन के इस प्लेटफॉर्म पर। मैं और क्या खूबसूरत गजल हमारी समातों में मुंतकिल की रिफत इस्लाम सिद्दीकी ने, हम समात करेंगे। और अब हम चलते हैं लाहौर की जानिब, जहां हमारे एक और खूबसूरत लबो लहजे के मैं नौजवान शायर कह दूं कामरान भाई आपको, आप माशाल्लाह। बिल्कुल कहिएगा। कामरान भाई यकीनन मौजूद सुखन अदबी फोरम का मान है, और बहुत मोहब्बत करते हैं और अच्छा दिल रखते हैं, खूबसूरत शेर कहते हैं। आइए समाप्त करते हैं कामरान नजीर को लाहौर से। जी कामरान जी, बहुत मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। नसीम भाई, अभी आपने जिक्र किया ना मुर्शद का जिक्र किया, तो मुझे यकीन करें मुझे खालिद अहमद याद आ गए। कुछ लोग उनका पता तकिया कलाम था, उनका तकिया कलाम था। हाँ, वो मुझे फोन किया करते थे कि ओ पीरो मुर्शद किथे हो तुसी जनाब, ओ मैं क्या पीरो मुर्शद तुसी दसो तुसी किथे हो। हाय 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 हाय। हाँ, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन पर जचता है, जिन पर जचता है। जॉन एलिया थे, हर किसी को जानी और जानी तो जानी। हाँ, तो ये एक चीज होती थी। बहरहाल जी, कामरान नजीर भाई की शामिल कीजिए कलाम। चले, मैं गजल से पहले ना दो अशार है मेरे पास, एक मतला और फिर एक शेर। के जाविया अपने पास रखता हूँ, क्या कहने जाविया अपने पास रखता हूँ, जब जरूरत हो बात करता हूँ। वाह जी। नसीम भाई आप जरा मसरूफ हो गए। मैं क्यों मसरूफ नहीं हुआ, मैं जरा सा ये स्ट्रीम को भी देख रहा होता हूँ। जी जी जी। हाँ, जाविया अपने पास रखता हूँ, जब जरूरत हो बात करता हूँ। जब जरूरत हो बात करता हूँ। और शेर देखिएगा कि तीरगी और बला की खामोशी। वाह, तीरगी और बला की खामोशी। खामोशी खामोशी बोलती है सुनता हूँ। खामोशी बोलती है सुनता हूँ। और गजल जो है ना, गजल से पहले मैं चाह रहा हूं कि एक मिनट मुझे दीजिएगा, मैंने निकाल कर रखी थी। हाँ, तो गजल का मतलब कुछ यूं है कि भाते नहीं है मुझको ये बंदे कठोर से। हाय हाय हाय,
बातें नहीं है मुझको ये बंदे कठोर से, कितने हैं खुशनुमा ये परिंदे चकोर से। बहुत मेहरबानी आपकी। भाते नहीं है मुझको ये बंदे कठोर से, कितने हैं खुशनुमा ये परिंदे चकोर से। मुझको नहीं है याद जमाने की तलखियां, क्या कहने? मुझको नहीं है याद, मुझको नहीं है याद जमाने की तलखियां। देखा हुआ है मैंने हकीकत को गौर से। बहुत शुक्रिया आपका। देखा हुआ है मैंने हकीकत को गौर से। और शेर देखिएगा कि अब इसलिए भी मैं कोई करता नहीं खता, अब इसलिए भी मैं कोई करता नहीं खता। मेरा जमीर मुझको हिलाता है जोर से। अब इसलिए भी मैं कोई करता नहीं खता, मेरा जमीर मुझको हिलाता है जोर से। और शेर देखिएगा कि सारी हयात अपनी गुजारी है इस तरह। सारी हयात अपनी गुजारी है इस तरह, बांधा है एक ख्याल को अपने ही तौर से। अच्छा है। सारी हयात अपनी गुजारी है इस तरह, बांधा है एक ख्याल को अपने ही तौर से। और मक्ता की ज़हमत दे रहा हूँ, और बहुत काबिले गौर है मक्ता। चाहूं तो सारी दुनिया मुकद्दर में हो नजीर। बहुत खूब। चाहूं तो सारी दुनिया मुकद्दर में हो नजीर। रखा हुआ है रब्त सिकंदर के दौर से। चाहूं तो सारी दुनिया मुकद्दर में हो नजीर। रखा हुआ है रब्त सिकंदर के दौर से। भाते नहीं है मुझको ये बंदे कठोर से, कितने हैं खुशनुमा ये परिंदे चकोर से। बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत कलाम कामरान नदवी हमारी समातों की नजर कर रहे थे। एक मैसेज है, मुदस्सर उमर खान कह रहे हैं कि प्रोग्राम में शिरकत के क्या शराइत है, मतलब फरमाएं जी। मुदस्सर भाई, कोई शराइत नहीं है, बस आपके पास इंटरनेट तवाना होना चाहिए, यानी कि आपके पास वाईफाई का जो लिंक है इंटरनेट का वो होना चाहिए, क्योंकि मोबाइल डेटा पे हमारा ये नशरियात में आपको आने में तकलीफ होगी। आप अगर शेयर कहते हैं तो फिर आप हमसे रब्ता करें, मैसेज करें, हम आपको लिंक देंगे। रोजाना की बुनियाद पर हर मुशायरे का अलग लिंक बनता है, उस लिंक को फॉलो करते हुए आप हम तक पहुंच सकते हैं। डॉक्टर इजहार जाहिर हमारे साथ मौजूद हैं, इंटरनेट के मामला में अभी डिस्कनेक्ट भी हुए थे, तो मैं चाहूंगा कि हम डॉक्टर इजहार जाहिर को समाप्त करें। बहुत खूबसूरत लबो लहजे का शायर, हिंदुस्तान से आपका ताल्लुक, शोभा सेहत से वाबस्ता, और बहुत मेहनत इस कोरोनाई दौर में इन्होंने की। जो खबरें जैसे जैसे मिलती हैं, जो मिलती हैं, पहले शामिल होते थे और हमारी गुफ्तगू भी होती थी। डॉक्टर इजहार जाहिर मौजूद हैं, मैं चाहूंगा कि कलाम हम सबकी समातों की नजर करें। डॉक्टर इजहार जाहिर, फिर इंशाल्लाह ताला राना आसिफ अली साविश को, फना शिमोगा को, सोहेल इकबाल ने, और मुख्तार अहमद मुख्तार तिलहरी ने भाई ने भी हमें ज्वाइन किया है बरेली से, खुश आमदीद कहते हैं मुख्तार भाई को। मुख्तार भाई का माइक बंद है, माइक मुख्तार भाई खोल लें तो फिर सलाम दुआ। मुख्तार भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, मालिक का बहुत करम, सभी
सभी की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर इजहार जाहिर मौजूद हैं। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ मोहब्बत से, अदब से, अकीदत से के कलाम शामिल मुशारा करें। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। आवाज आ रही है? जी जी आ रही है, आ रही है। इरशाद एक मतलब। हेलो जी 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 आता करें, आता करें। मेरा माजी मुझे क्यों चैन से सोने नहीं देता? आहा, आहा। मेरा माजी मुझे क्यों चैन से सोने नहीं देता? तेरी अच्छा। यादों से एक पल भी जुदा होने नहीं देता। अरे वाह वाह। तेरी यादों से एक पल भी जुदा होने नहीं देता। गमों से चूर हूँ लेकिन मुझे इस दिल के आंगन में। गमों से चूर हूँ लेकिन मुझे इस दिल के आंगन में। खुशी के बीज मेरा दिल मुझे बोने नहीं देता। मेरा दिल मुझे बोने नहीं देता। क्या कहने डॉक्टर साहब। मैं अपनी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मैं अपनी जिंदगानी के मसाइल से परेशान हूँ। मैं अपनी जिंदगानी के मसाइल से परेशान हूँ मगर ये हौसला मुझको कभी रोने नहीं देता। क्या बात है, क्या बात। ये हौसला मुझको कभी रोने नहीं देता। और ये शेर बतौर खास, वो एक तस्वीर बचपन की, एक तस्वीर बचपन की जो हमने साथ खींची थी। क्या कहने, वो एक तस्वीर बचपन की तो हमने साथ खींची थी। हमेशा पास रखता हूँ कभी खोने नहीं देता। हमेशा पास रखता हूँ कभी खोने नहीं देता। और अगर इजाजत हो तो एक एक गजल, एक मुकम्मल गजल तरन्नुम से। जी जी जी। आँख जो अशिकों से नम है, आंख जो अशिकों से नम है, आंख जो अशिकों से नम है, रिम जिम मौसम है, रिम जिम मौसम है। एक तरफ है तन्हाई, एक तरफ है तन्हाई, एक तरफ है तन्हाई, एक तरफ तेरा गम है, एक तरफ तेरा गम है, एक तरफ है तन्हाई, एक तरफ तेरा गम है। क्या सिम भाई, ये शेर बतौर खास जी दिया था कीजिए। एक तरफ है तन्हाई, एक तरफ तेरा गम है, सूख गई सारी कलियां, सूख गई सारी कलियां, सूख गई सारी कलियां, और कांटों पर शबनम है, पर शबनम है। बहुत शुक्रिया। और कांटों पर शबनम है, साथ बना पत्ता पत्ता, साज बना पत्ता पत्ता, वाह, साज बना पत्ता पत्ता, बादे बहारी सरगम है, बादे बहारी सरगम है, आंख जो अशिकों से नम है, रिम जिम मौसम है। क्या कहने, गजल का मक्का। उनकी रंगत के आगे, उनकी
रंगत के आगे, उनकी रंगत के आगे चांद भी जाहिर मदम है, चांद भी जाहिर मदम है, आंख जो अशिकों से नम है। क्या बात है, वाह वाह वाह, मौसम है। बहुत बहुत शुक्रिया, क्या कहने डॉक्टर इजाज़ ज़ाहिद, बहुत खूबसूरत कलाम, उम्दा इस्लूक, बहुत उम्दा गजल, और क्या खूबसूरत तरन्नुम, जिंदाबाद डॉक्टर इजाज़ ज़ाहिद। हाँ, हमारे सवालों की नजर कर रहे थे अपना कलाम, और अब हम चलेंगे राना आसिफ अली दरवी मुल्तान से, एक और नौजवान शायर हमारे दरमियान मौजूद है। मैं दरख्वास्त गुजारूँ राना आसिफ अली दरवी से कि कलाम शामिल मुशारा करें, और फिर इंशाल्लाह ताला हम फना शिमोगा को समाप्त करेंगे, सोहेल इकबाल को समाप्त करेंगे, मुख्तार अहमद मुख्तार तिलहरी भाई ने ज्वाइन किया उन्हें समाप्त करेंगे, और हमें काविश समर ने भी दिल्ली से ज्वाइन कर लिया है, खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम काविश भाई। राना आसिफ अली जावी से मैं दरख्वास्त गुजारूं कि कलाम शामिल मुशारा करें। राना आसिफ अली मोहब्बत भरा सलाम अर्ज है सर, अस्सलाम वालेकुम सदर कमर साहब, अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, वालेकुम सलाम खातार साहब, रापा बड़ी के शेर है कि खुशियां थोड़ी हैं, गम ज्यादा हैं, खुशियां थोड़ी हैं, गम ज्यादा हैं, गम ज्यादा हैं, इसलिए आंखें नम ज्यादा हैं। आए कि कैसे सुलझाऊं जिंदगी की डोर, बहुत बहुत शुक्रिया, कैसे सुलझाऊं जिंदगी की डोर, इसमें वैसे भी खाम ज्यादा हैं, जब्त शेर अर्ज के जब्त इंसान को पड़ा हुआ है, जब्त इंसान को पड़ा हुआ है कम फरिश्ते हम ज्यादा हैं, मैं वे हैरत हूँ क्या तमाशा है, मैं वे हैरत हूँ क्या तमाशा है, लोग थोड़े सनम ज्यादा हैं, सनम ज्यादा, अरे वाह, लोग थोड़े हैं, शुक्रिया सर, वाह, मैं वे हैरत हूँ क्या तमाशा है, लोग थोड़े सनम ज्यादा हैं, एक तख्ती है जहन की मुझ में, एक तख्ती है जहन की मुझ में, सोच सूरत कलम ज्यादा हैं। शुक्रिया सर के खुशियां थोड़ी कम ज्यादा हैं, इसलिए आंखें नम ज्यादा हैं। एक गजल के दो तीन शेर मुझे याद आ गए के आपकी मादरत से के आरजू जब बका की होती है, क्या कहने, आरजू जब बका की होती है, जिंदगानी वफा की होती है। आहा, आहा। शुक्रिया सर के आरजू जब बका की होती है, क्या बढ़िया बढ़िया, जिंदगानी वफा की होती है, इश्क मजजूब हो गया सुनकर, आहा, इश्क मजजूब हो गया सुनकर, वाह वाह ना वाह, इश्क मजजूब हो गया सुनकर, नासपासी खता की होती है, नासपासी खता की होती है, वाह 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 वाह, शुक्रिया सर के इश्क मजजूब हो गया सुनकर, नासपासी खुदा नासपासी खता की होती है, दोस्ती राबते वफा चाहत, दोस्ती राबते वफा चाहत, दैन सब कुछ खुदा की होती है, दैन सब कुछ खुदा की होती है, बिल्कुल दोस्ती राबते वफा चाहत, दैन सब कुछ वफा की होती है, जंग जैसी भी हो मोहब्बत की, जंग जैसी भी हो मोहब्बत में, जीत आखिर वफा की होती है। जीत जंग जैसी भी हो मोहब्बत में,
जीत आखिर वफा की होती है वफा की और होती जंद है। का मुंतशिर हवाला है। आखिरी शेर है कि जंग का मुंतशिर हवाला है वो जो बस्ती हवा की होती है। शुक्रिया सर के आरजू आरजू जब बका की होती है जिंदगानी वफा की होती है। आपकी समातों का बेहद इंतहाई मशकूर हूँ सर। क्या कहने क्या कहने राणा आसिफ बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे राणा आसिफ अली जाविश मुल्तान से। और अब हम चलेंगे फना शिमोगा। हमारे साथ फना शिमोगा मौजूद है। मैं दरख्वास्त गुजारूँ फना शिमोगा से कि कलाम शामिल मुशारा करें, फिर इंशाल्लाह ताला मुख्तार भाई को भी समात करेंगे, सोहेल इकबाल भी हमें हमारे साथ मौजूद होने समात करेंगे, काबी समर भी हैं, रिफत इस्लाम सिद्दीकी है उन्हें समात करेंगे, अभी निगार नाज से भी एक गजल सुनेंगे, कामरा नजीर भी हमसे भी समात करेंगे, मैं भी शामिल करूंगा। फिना शिमोगा से मैं दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम शामिल मुशारा करें। मौजे सुखन अदबी फोरम के तेरे अहतमाम मुशारा नंबर 475 आज 10वां दिन है हमारे जश्न मौजे सुखन का, और इस सिलसिले के आखिरी दिन आज आखिरी है, और फिर इंशाल्लाह ताला हम अपने आइंदे आइंदा प्रोग्राम जो है वो उनका भी ऐलान करेंगे। मंगल के दिन हमारा तरही मुशारा इंशाल्लाह ताला इस बार होगा और वो मिसरा भी हम जो है अहबाब तक मुंतकिल कर देंगे जो जिन्हें हम मधु करेंगे अपने उस मुशारे में। तो फना शिमोगा से मैं दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम शामिल मुशारा। माइक खोल लें फना भाई, माइक खोल लें, आपका माइक बंद है जी। माइक खोले फना भाई, माइक बंद हो गया दोबारा। हाँ आवाज आ रही है ना अभी? जी जी आ रही है, आवाज जी आ रही है। तेरा साया जो मेरे साथ में है, सुकून गर्दिश भरे हालात में है। अरे वाह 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 वाह, क्या कहने, अच्छा मतलब भाई, वाह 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 वाह। तेरा साया जो मेरे साथ में है, सुकून गर्दिश भरे हालात में है, मोहब्बत से अगर तू जान मांगे, मोहब्बत से अगर तू जान मांगे, ये सब हाजिर तुझे सौगात में है, ये सब हाजिर तुझे सौगात में है, और छुपा है हर अंधेरे में उजाला। क्या कहने, छुपा है हर अंधेरे में उजाला, सहर भी शब के इम्कानात में है। अरे वाह माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है क्या बात है, क्या कहने क्या कहने, जिंदाबाद। और ये शेर के मुझे मुझे खत से तसल्ली दी है उसने, मुझे खत से तसल्ली दी है उसने, खुदा जाने वो किन हालात में है। वाह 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 वाह, मुझे खत से तसल्ली दी है उसने, खुदा जाने वो किन हालात में है, किन हालात में है, वाह खुदा जाने वो किन हालात में है। और नसीम भाई गजल का मतला समाप्त फरमाइएगा। हक बयानी पे संग खाने की, हक बयानी पे संग खाने की है ये आदत मेरे घराने की। आए हाय हाय, क्या बात है क्या बात है। हक बयानी पे संग खाने की है ये आदत मेरे घराने की, और ये शेर के सिर्फ इफ्कार की नुमाइश है, शायरी क्या है मुझ दीवाने की। सिर्फ कार की नुमाइश है, शायरी क्या है मुझ दीवाने की, और लुत्फ लेते हैं देखने वाले, लुत्फ लेते हैं देखने वाले, क्या जरूरत है मुस्कुराने की। लुत्फ लेते हैं देखने वाले, क्या जरूरत है मुस्कुराने की, और हो गई हुकूमतें सफाक, हो गई हुकूमतें सफाक,
چھوٹ دے دی ہے خون بہانے کی ہو گئیں سب حکومتیں صفات چھوٹ دے دی ہے خون بہانے کی اور یہ شعر کے دفاتن نیند سے کھلی آنکھیں کیا کہنے کیا کہنے دفاتن نیند سے کھلی آنکھیں خواب میں باتیں تھی نبھانے کی خواب میں باتیں تھی نبھانے کی اور یہ شعر کے ہو گئی آنکھ سے غزل اوجھل ہو گئی آنکھ سے غزل اوجھل اس میں تحریر تھی زمانے کی آئے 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 اور تجربوں کو نچوڑ لایا ہوں تجربوں کو نچوڑ لایا ہوں آرزو ہے انہیں سنانے کی کیا کہنے کیا تجربوں کو نچوڑ لایا ہوں آرزو ہے انہیں سنانے کی اور مختا آپ کو حال دل سنائے فنا وہ اجازت جو پاس آنے کی ہائے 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 فنا صاحب واہ صرف کار کی نمائش ہے شاعری کیا ہے مستیوانے کی شکریہ جناب شکریہ کیا کہنے فنا شموگا بہت خوبصورت ہماری سماعتوں کی نظر کر رہے تھے فنا شموگا سہیل اقبال ریاض سعودی عرب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کچھ مائک کھڑکھڑا رہا ہے سہیل بھائی آپ کا میں چاہتا ہوں کہ ہم آپ سے کلام سماعت کر لیں سہیل اقبال ریاض سعودی عرب سے ہمارے ساتھ موجود ہیں درخواست گزاروں سہیل بھائی آپ سے کہ کلام شامل مشاعرہ کریں پھر انشاءاللہ تعالی مختار احمد مختار بھائی بھی ہمیں ہمارے ساتھ موجود ہیں کاوی سمر بھائی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں سماعت کریں گے اور پھر ہم اس کے بعد اور غزلیں ایک ایک بار سماعت کریں گے تمام احباب سے سہیل اقبال سے درخواست گزاروں ریاض سعودی عرب سے کہ کلام شامل مشاعرہ کریں سہیل اقبال جی سہیل بھائی سہیل بھائی آواز آ رہی ہے نہیں شاید سہیل بھائی تک آواز ہماری نہیں پہنچ رہی اور ان شاء اللہ تعالیٰ سہیل بھائی تک آواز ہماری پہنچ جائے گی اور کاوی سمر بھی ہمارے ساتھ ہیں مختار احمد مختار تلہری بھی ہمارے ساتھ ہیں دونوں کا مائک بند ہے سہیل بھائی سے رابطہ ہمارا منقطع ہوا ہے سلسلے کو ہم آگے کی جانب بڑھاتے ہیں سہیل بھائی سے ہمارا رابطہ ہو جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ اور رابطے منقطع ہونا شروع ہو گئے اور شاید کچھ گڑبڑ چل رہی ہے انٹرنیٹ کی مختار احمد مختار تلہری بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں میں مختار بھائی آپ کی جانب آؤں گا اور درخواست گزاروں آپ سے کہ آپ اپنا کلام شامل مشاعرہ کریں چار مصرعے میں آپ کی نظر کرنا چاہ رہا ہوں کہ دریا تیرے وجود کے پانی کی خیر ہو وسعت کی خیر تیری روانی کی خیر ہو جس کے طفیل زندگی تجھ سے ہوا جدا اس من گھڑت عجیب کہانی کی خیر ہو اچھا کیا کہنے اور جو دل کی دھڑکنوں نے رکھی اپنے درمیان دستے دعا اٹھاؤ نشانی کی خیر ہو دستے دعا اٹھاؤ اور یقیناً مختار احمد مختار تلہری بھائی بہت محبت کرنے والے بریلی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں درخواست گزاروں مختار احمد مختار تلہری بہت بہت شکریہ مطلب ملاحظہ فرمائیں جی جی عطا کیجیے کہتا ہوں کہ زندگی آج مسکرائی ہے آہا زندگی آج مسکرائی ہے خوب غم کی ہنسی اڑائی ہے کیا کہنے زندگی آج مسکرائی ہے خوب غم کی ہنسی اڑائی ہے اور اس کو اپنا سمجھ رہا ہوں میں اس کو اپنا سمجھ رہا ہوں میں چیز حالانکہ وہ پرائی ہے کیا اچھا ہے اس کو اپنا سمجھ رہا ہوں میں چیز حالانکہ وہ پرائی ہے اور جانتے تھے فریب حسن نظر نظر بھائی ملادہ فرمائے کہ جانتے تھے فریب حسن نظر ہم نے قصدن یہ چوٹ کھائی ہے
क्या आवाज आवाज आ रही है सही? आ रही है। अच्छा, जानते थे फरेबे हुस्ने नजर, हमने कसदन ये चोट खाई है, और मेरे हालात अब समझ क्या हैं? नसीम भाई शेर मुलादा फरमाए कि मेरे हालात अब समझ क्या हैं, तेरी मुश्किल से याद आई है। मेरे हालात अब समझ, मेरे हालात अब समझ क्या हैं, तेरी मुश्किल से याद आई है, और आप कहने को यार कुछ भी कहे, आप कहने को यार कुछ भी कहें, बेवफाई तो बेवफाई है। बहुत खूब। आप कहने को यार कुछ भी कहें, बेवफाई तो बेवफाई है, क्या कहने। और ये शेर भी देखेंगे, नींद आती भी कैसे उसके बगैर, नींद आती भी कैसे उसके बगैर, ख्वाब आया तो नींद आई है, क्या कहने। वाह वाह, नींद आती भी कैसे, नींद आती भी कैसे उसके बगैर, ख्वाब आया तो नींद आई है। और गजल का मतलब मुलाहजा फरमाए कि नहीं आएगी नींद अब लग रहा है, नहीं आएगी नींद अब लग रहा है, भयानक मंजरे शब लग रहा है, नहीं आएगी नींद अब लग रहा है, भयानक मंजरे शब लग रहा है, और समझते हो अगर कतरा तो समझो, समझते हो। सुजाला शेर मुलाना फरमाए कि समझते हो अगर कतरा तो समझो, समंदर को बुरा कब लग रहा है। समझते हो अगर कतरा तो समझो, समुंदर को बुरा कब लग रहा है, और बहुत हमदर्दियां दिखला गया वो, बहुत हमदर्दियां दिखला गया वो, कुछ उसका आज मतलब लग रहा है, क्या कहने। बहुत हमदर्दियां दिखला गया वो, कुछ उसका आज मतलब लग रहा है, और कहां खुशियों की अब गुंजाइशें हैं, क्या कहने, कहां खुशियों की अब गुंजाइशें हैं, कि दिल गम से लबा लब लग रहा है, कहां खुशियों से, बहुत बहुत शुक्रिया नवाजिश, कहां खुशियों की अब गुंजाइशें हैं, कि दिल गम से लबा लब लग रहा है, और है सुर्ख आंखों में सन्नाटे का आलम, क्या कहने, है सुर्ख आंखों में सन्नाटे का आलम, बदन में शोर सा अब लग रहा है, है सुर्ख आंखों में सन्नाटे का आलम, बदन में शोर सा अब लग रहा है, और सदाकत आप अपने पास रखिए, सदाकत आप अपने पास रखिए, मुझे तो झूठ ये सब लग रहा है, सदाकत आप अपने पास रखिए, मुझे तो झूठ ये सब लग रहा है, और सुखन के पासबां मुख्तार बनिए, सुखन के पासबां मुख्तार बनिए, बहुत ऊंचा ये मनसब लग रहा है, अच्छा है, बहुत ऊंचा ये मनसब लग रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया नवाजी शनायत करम, क्या कहने मुख्तार अहमद, मुख्तार तिहरी भाई, बहुत खूबसूरत कलाम। शुजाउद्दमा खान शाद ने हमें ज्वाइन किया है, कुछ आमदीद कहते हैं, इंटरनेट के मसाइल शुजा भाई की जानिब चल रहे हैं, अल्लाह करे के मामला जो हैं जल्द बेहतर हो जाएं। शुजा भाई अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज जा रही है, शुजा भाई की आवाज हम तक नहीं आ रही, केबिल का फॉल्ट इनका चल रहा है, बहरहाल सिलसिला चलाएंगे। काविश समर भाई हमारे साथ मौजूद हैं, मैं दरख्वास्त गुजारूँ काविश समर भाई से कि अपना कलाम शामिल मुशायरा करें, फिर इंशाल्लाह ताला मैं भी शामिल करूँगा। रिफत इस्लाम भाई से सुनेंगे, कामरान नज़ीर से, मुख्तार भाई से भी सुनेंगे, शुजा भाई से भी सुनेंगे, अगर दोस्त हमारे साथ शामिल होते हैं तो उन्हें भी सुनेंगे, वरना हम अपने मुशायरे को, मैंने ये कहा है कि 2 घंटे के अंदर अंदर मुशायरे को हम जो है इख्तिताम तक ले जाएंगे, क्योंकि इंटरनेट के मामला बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं,
और देखते हैं क्या सूरत हाल बनती है। काबिज समर भाई से दरख्वास्त गुजारूं के कलाम शामिल मुशायरा में। ज़्यादा नवाजी है आपकी नसीम भाई, मोहब्बत है आपकी। इशाद दो शेर अलग अलग मुतफरिक के, चलो एक काम करते हैं, चलो एक काम एक करते हैं, मोहब्बत आम करते हैं। चलो एक काम करते हैं, मोहब्बत आम करते हैं। और एक शेर और देखें, तुम्हारे हाथों की खुशबू बसी है मिट्टी में, तुम्हारे हाथों की खुशबू बसी है मिट्टी में, महक रहे हैं अभी तक मेरे मजार के फूल। तुम्हारे हाथों की खुशबू बसी है मिट्टी में, महक रहे हैं अभी तक मेरे मजार के फूल। एक कतरा देखें कि कतरा कभी दरिया के बराबर नहीं होता, कतरा कभी दरिया के बराबर नहीं होता, हर शख्स मुकद्दर का सिकंदर नहीं होता। और शेर देखें कि इफलास में हाथों की लकीरें न टटोलो, इफलास में हाथों की लकीरें न टटोलो, हाथों की लकीरों में मुकद्दर नहीं होता। क्या कहने, क्या कहने। इफलास में हाथों की लकीरें न टटोलो, हाथों की लकीरों में मुकद्दर नहीं होता। गजल का मतलब समाप्त फरमाएं कि जब कभी आंख में नमी रखना, जब कभी आंख में नमी रखना, अपने होठों पे भी हंसी रखना। जब कभी आंख में नमी रखना, अपने होठों पे भी हंसी रखना। और शेर देखेंगे कितना मुश्किल है जानते हैं हम, कितना मुश्किल है जानते हैं हम, गमजदा दिल में एक खुशी रखना। गमजदा दिल में एक खुशी रखना। और शेर देखें कि हाले दिल खुद वो जान जाएगा, क्या कहने, क्या कहने। हाले दिल खुद वो जान जाएगा, तुम लिफाफे में एक कली रखना। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है। हाले दिल खुद वो जान जाएगा, तुम लिफाफे में एक कली देखना। और नसीम भाई ये शेर भी देखें कि फूल खिल जाएंगे मोहब्बत के, फूल खिल जाएंगे मोहब्बत के, अपने लहजे को शबनमी रखना। वाह। फूल खिल जाएंगे मोहब्बत के, अपने लहजे को शबनमी रखना। और आखिरी शेर देखें इसमें कि जिनको ठुकरा दिया जमाने ने, जिनको ठुकरा दिया जमाने ने, ऐसे लोगों से दोस्ती रखना। क्या कहने, क्या कहने। जिनको ठुकरा दिया जमाने ने, ऐसे लोगों से दोस्ती रखना। और मक्ता देखें, वो समर है हमारी बाहों में, वो समर है हमारी बाहों में, ये तसव्वुर कभी कभी रखना। क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने। वो समर है हमारी बाहों में, ये तसव्वुर कभी कभी रखना, जब कभी आंख में नमी रखना, अपने होठों पे भी हंसी रखना। क्या कहने, क्या कहने। काविज समर, बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे। काविज भाई, अभी हम आपसे समात करेंगे इंशाल्लाह ताला, और सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। सोहेल इकबाल रियाज सऊदी अरब से हमारे साथ मौजूद हैं। सोहेल भाई, मैं दरख्वास्त गुजारूं कि आप कलाम शामिल करें। सोहेल इकबाल जी, अर्ज करता हूं, एक मतलब एक शेर है। जी जी, आओ कर लेते हैं कुछ गौर, समझ लेते हैं। आओ कर लेते हैं कुछ गौर, समझ लेते हैं, चाहता क्या है नया दौर, समझ लेते हैं, समझ लेते हैं। आओ कर लेते हैं कुछ गौर, समझ लेते हैं, चाहता क्या है नया दौर, समझ लेते हैं। करता रहता हूं मैं अशआर में बातें उससे, क्या अच्छा है, अच्छा है। करता रहता हूं मैं अशआर में बातें उससे, लेकिन अहबाब तो कुछ और, समझ लेते हैं। करता रहता हूं मैं अशआर में बातें उससे, लेकिन अहबाब तो कुछ और, समझ लेते हैं।
छोटी बहर की एक गजल पेश करता हूँ के चंद पैसे में जब कमाल आया, चंद पैसे में जब कमाल आया तब कहीं दर्द की दवा लाया। पैसे में जब कमाल आया तब कहीं दर्द की दवा लाया, रोशनी पर हवा की नजरें थी, क्या कहने, रोशनी पर हवा की नजरें थी पर चिरागों को मैं बचा लाया। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है, क्या पर चिरागों को मैं बचा लाया, वो मेरे रास्ते का पत्थर थे, वो मेरे रास्ते का पत्थर थे, गुल समझकर जिन्हें उठा लाया। बहुत आला। वो मेरे रास्ते का पत्थर थे, गुल समझकर जिन्हें उठा लाया। और जिस शेर की वजह से गजल कही, उस अदालत में सारे बहरे थे, क्या कहने, क्या कहने, उस अदालत में सारे बहरे थे अपनी आवाज में बचा लाया। भाई वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया, बड़े नवाज। उस अदालत में सारे बहरे थे, भाई वाह वाह वाह, अपनी आवाज में बचा लाया, वाह वाह वाह। उस अदालत में सारे बहरे थे अपनी आवाज में बचा लाया। और तंजिया पूछते हैं यार मेरे, तंजिया पूछते हैं यार मेरे, उसके कूचे में जाके क्या लाया। क्या कहने, क्या कहने, क्या, और क्या खबर कल शजर रहे ना रहे, क्या खबर, क्या खबर कल शजर रहे ना रहे, जितने साए मिले उठा लाया। अच्छा है। क्या खबर कल शजर रहे ना रहे, जितने साए मिले उठा लाया। और जब नुमाइश लगी खिलौनों की, जब नुमाइश लगी खिलौनों की, अपने बच्चों को बस दिखा लाया। आवाज आ रही है मेरी? आ रही है जी। जब नुमाइश लगी खिलौनों की, अपने बच्चों को बस दिखा लाया। और आज खुद ही मैं अपने कातिल को, आज खुद ही मैं अपने कातिल को उसके जिंदान से छुड़ा लाया। चंद पैसे में जब कमाल आया। भाई वाह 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 वाह। सिलसिला मेरा मुनकता हुआ था, कुछ सिलसिला झटका मारा था कंप्यूटर ने। नसीम भाई मेरी आवाज आ रही है? जी सुधा भाई आ रही है, बहुत अच्छी आ रही है आपकी आवाज। मैंने एक मुशायरा अभी अटेंड किया है, उसमें बिल्कुल सही था और अभी ये फिर बिगड़ गया इंटरनेट देखें। तो बस मेरा अल्लाह खैर करेगा, सिलसिले को हम चलाते हैं। मेरे पास भी अभी एक झटका लगा बिजली का और मैं रास्ता मेरा मुनकता हुआ। सोहेल इकबाल बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे, सोहेल इकबाल। और शुजाउज़्ज़मा खान शान ने भी ज्वाइन किया है, रिफत इस्लाम सिद्दीकी भी हमारे साथ मौजूद हैं, कामरान नजीद, काविज समर। सोहेल इकबाल को हम समात कर रहे थे, शुजा भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं एक गजल शामिल करूंगा, आप बिल्कुल नया कलाम है और मैं चाहूंगा कि रिफत इस्लाम भाई भी हमारे साथ हों, जुड़ जाएं। और कामरान भाई को हमारे साथ मौजूद हैं, सोहेल इकबाल और काविज समर भाई, बिल्कुल मुनफरिद अंदाज की गजल है, देखिएगा कामरान भाई। जी जी। तुम हो एक, तुम हो, तुमको मसला हर जिंदगी से है, हर जिंदगी से एक, तुम हो, तुमको मसला हर जिंदगी से है, एक हम है, एक हम है, हमको मसला इस आगही से है। अरे वाह। एक तुम हो, तुमको मसला हर जिंदगी से है, एक हम है, हमको मसला इस आगही से है, इस बार मुझको शक है, अरे इस बार मुझको शक है कि होगा नहीं मलाल। वाह रिफत भाई, इस बार मुझको शक है
کہ ہوگا نہیں ملال اس بار مجھ کو شک ہے کہ ہوگا نہیں ملال اس بار کیونکہ سامنا ایک اجنبی سے ہے اس بار کیونکہ سامنا ایک اجنبی سے ہے بھائی اپنوں نے تو سوائے ملال کے اور کچھ دیا ہی نہیں ہے دیکھیے نا اس بار کیا کہ ہوگا نہیں ملال شک کہہ کے رعایت لیے اس بار مجھ کو شک ہے کہ ہوگا نہیں ملال اس بار کیونکہ سامنا ایک اجنبی سے ہے ہم آ گئے ہیں موت کے بخیے ادھیڑ کر کامران بھائی ہم آ گئے ہیں موت کے بخیے ادھیڑ کر لیکن یہاں پہ خطرہ ہمیں ہر کسی سے ہے ہم آ گئے ہیں موت کے بخیے ادھیڑ کر لیکن یہاں پہ خطرہ ہمیں ہر کسی سے ہے اور کوئی تو پڑھ کے سورہ یوسف کو پھونک دے ارے کوئی تو پڑھ کے سورہ یوسف کو پھونک دے کیونکہ میرا گزر میری اپنی گلی سے ہے کیونکہ میرا گزر میری اپنی گلی سے ہے کوئی تو پڑھ کے سورہ یوسف کو پھونک دے کیونکہ میرا گزر میری اپنی گلی سے ہے اور یہ جو ہے محو رقص میرے گرد روشنی ارے یہ جو ہے محو رقص میرے گرد روشنی مجھ سے نہیں ہے اس کو غرض خود کشی سے ہے آج کل یہ میڈیا کی جو روشنی آپ دیکھتے ہیں نا روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کچھ ہو گیا یا کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو بس وہ ایک دم کیمرے لگ جاتے ہیں بچانے نہیں جاتے ہر کوئی کیمرہ لے کے کھڑا ہو جاتا ہے ان کو اس بات سے نہیں ہے کہ جان بچائے ان کو غرض اس بات سے ہے کہ یار یہ مرے تو سین جو ہے ٹائٹ والا سین جو ہے ہم ریکارڈ کر لیں تو اسی طرح جب انسان بے بسی کی حالت میں ہوتا ہے تو کیمرے لے کے سب آ گئے ان کو مجھ سے غرض نہیں تھی ان کو تو وہ لٹکتے ہوئے میرا دیکھنا چاہ رہے تھے تڑپتے ہوئے کہ جان نکلتی تھی یہ جو ہے محو رقص میرے گرد روشنی ارے مجھ سے نہیں ہے اس کو غرض خود کشی سے ہے اور مجھ کو اٹھائے پھرتی ہے در در جو تشنگی اس تشنگی کو عشق میری بے بسی سے ہے اس تشنگی کو عشق میری بے بسی سے ہے اور سہیل بھائی رتی بھی خوف مجھ کو نہیں اپنی ہار کا رتی بھی خوف مجھ کو نہیں اپنی ہار کا ہاں خوف مجھ کو سوئی ہوئی سرکشی سے ہے ہاں خوف مجھ کو سوئی ہوئی سرکشی سے ہے اور شیر دیکھیے گا دفنا دیا تھا خون کے رشتوں نے مار کر ارے واہ ارے دفنا دیا تھا خون کے رشتوں نے مار کر یہ زندگی تو مجھ میں رواں شاعری سے ہے بے شک واہ واہ یہ زندگی تو مجھ میں رواں شاعری سے ہے اور کامران بھائی شعر دیکھیے گا کہ حقیقت پہ مبنی شعر ہے کہ ٹھہرا ہوا ہوں سینہ کرتاس پر جو میں ارے ٹھہرا ہوا ہوں سینہ کرتاس پر جو میں خاصا یہ خاندان میانہ روی سے ہے خاصا یہ خاندان میانہ روی سے ہے اور دل پر ہوا ہے موج نسیمی کا جو نزول دل پر ہوا ہے موج نسیمی کا جو نزول سیلن فصیلے ضبط پہ اس کی نمی سے ہے سیلن فصیلے ضبط پہ اس کی نمی سے ہے
दिल पर हुआ है मौजे नसीमी का जो नुजूल, सीलन फसीले सख्त में उसकी नमी से है, एक तुम हो तुमको मसला हर जिंदगी से है, एक हम है, एक हम है हमको मसला इस आगही से है, इस बार मुझको, इस बार मुझको शक है कि होगा नहीं मलाल, इस बार क्योंकि सामना एक अजनबी से है, अजनबी से है। हम आगे की जानी बढ़ाते हैं, रिफत इस्लाम सिद्दीकी भाई हमारे साथ मौजूद हैं, मैं दरख्वास्त गुजारूं मोहब्बत से रिफत भाई से गजल शामिल मुशायरा करें, फिर इंशाल्लाह ताला कामरान समर को, हम कावी समर को समाप्त करेंगे, शुजा भाई को, कामरान नजीर को, सोहेल इकबाल को समाप्त करेंगे, अगर दोस्त हमारे साथ कोई और शामिल हो गए तो हम उन्हें समाप्त करेंगे, वरना अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। अजी रिफत इस्लाम भाई आपसे दरख्वास्त। जी जी मैं मतलब अर्ज करता हूँ, मसर के बल यहाँ आया हूँ चल के, मसर के बल यहाँ आया हूँ चल के, अरे छल के कोई पैमाना छल के, मसर के बल यहाँ आया हूँ चल के, अरे छल के कोई पैमाना छल के, कोई मूसा न रह जाए मचल के, कोई मूसा, कोई मूसा न रह जाए मचल के, उठाना रुख से पर्दा हल्के हल्के हल्के, अरे वाह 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 वाह, कोई मूसा न रह जाए मचल के, अरे रिफत भाई क्या खूबसूरत गजल पढ़ रहे हैं, रिफत भाई क्या खूबसूरत गजल पढ़ रहे हैं, वाह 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 वाह, और हरम से मैं कदे तक मेरी नियत, हरम से मैं कदे तक मेरी नियत, मुझे ले आई पैराहन बदल के, मुझे ले आई पैराहन बदल के, और ये राह आशिकी है दिल नहीं है, ये राह आशिकी है दिल नहीं है, कदम इस पर जरा रखना संभल के, कदम और निकलने में हमारी हसरत दिल, कहीं दम ही न रह जाए निकल के, निकलने में हमारी हसरत दिल, निकलने में हमारी हसरत दिल, कहीं दम ही न रह जाए निकल के, शेर देखिए कि ये मेरा आपका किस्सा नहीं है, ये मेरा आपका किस्सा नहीं है, ये अफसाने हैं मेरी जा अजल के, ये अफसाने हैं मेरी जा अजल के, और खतूते पैकरे बुत दिल में उतरे, खतूते पैकरे बुत दिल में उतरे, के जैसे शेर गालिब की गजल के जैसे शेर गालिब की गजल के, और मेरी तन्हाइयां और मेरे साथी, क्या मेरी तन्हाइयां और मेरे साथी, शफक शबनम कोहर बादल धुंधल के, मेरी तन्हाइयां और मेरे साथी, शफक शबनम कोहर बादल धुंधल के, और मेरी किस्मत तारे बन गए हैं, मेरी किस्मत तारे बन गए हैं, तेरी पलकों से दो मोती जो ढल के, तेरी मेरी किस्मत के तारे बन गए हैं, तेरी पलकों से दो मोती जो ढल के, और समोलो हुस्ने आलम मेरी आंखों, समोलो हुस्ने आलम मेरी आंखों, बड़े आते हैं दस्तो पा जल के, बड़े आते हैं दस्तो पा जल के, आदा, और उसे चाहो तो उसको भूल जाओ, उसे चाहो तो उसको भूल जाओ, ये रिश्ते हैं अमल रद्दे अमल के, ये रिश्ते हैं अमल रद्दे अमल के, और मकता है कि मेरे अशार पर कहना किसी का, मेरे अशार पर कहना किसी का, मियार इफ़त अभी बच्चे हो कल, अरे बच्चे हो कल के, मैं सर के बल यहाँ आया हूँ चल के, अरे चल के कोई पैमाना चल के, अरे कोई भूसा न रह जाए,
कोई मूसा न रह जाए मचल के, उठाना रुख से पर्दा हल्के हल्के। क्या कहने रिफत भाई, क्या कहने, बहुत ही खूबसूरत गजल, बहुत खूबसूरत गजल रिफत भाई, आप हमारी समाज बहुत शुक्रिया कहते हैं। इंशाल्लाह ताला सिलसिले को हम चलाते हैं और हम शुदा भाई की जानी पड़ेंगे। शुदा भाई, मेरी आवाज अगर आ रही है तो आप अपना कलाम शामिल मुशायरा कीजिए। नहीं, शुदा भाई से रابطہ हमारा जो है नहीं हो पा रहा। शुदा भाई इफ्तिखार अहमद साहब हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है। राणा इफ्तिखार अहमद साहब ने माशाल्लाह माशाल्लाह। राणा साहब अस्सलाम वालेकुम। मगर राणा इफ्तिखार अहमद साहब आपका माइक जो है बहुत शोर कर रहा है। मैं कोशिश नहीं देखे किसका माइक है, देखता हूँ, मैं चेक कर रहा हूँ किसका माइक है, एक नजर में देख लेता हूँ ताकि ये मुझे थोड़ा सा अंदाजा हो जाए। मैं सब माइक बंद करके फिर मैं खोलूंगा इंशाल्लाह ताला। कामरान भाई आपकी तरफ से आ रही है आवाज। कामरान भाई का आज माइक जो है वो डिस्टर्ब कर रहा है। जी राणा इफ्तिखार अहमद साकिब स्वीडन से, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। आपको कैसे हैं नसीम भाई, आप कैसे हैं? ठीक हैं जी, बिल्कुल अल्लाह का करम है, अल्लाह का करम, मालिक का बहुत करम। और इफ्तिखार भाई आपको हम इंशाल्लाह ताला अभी थोड़ी देर में समाप्त करेंगे और मैं चलूंगा। हमारे साथ मौजूद है कामरान भाई का माइक डिस्टर्ब कर रहा था तो मैं चाहता हूँ कि हम कामरान भाई से बदल सुन लें ताकि ऐसा ना हो कि हम बदल चले जाए। जी कामरान भाई ठीक है नसीम भाई, जैसे जैसे आप कहेंगे। तो गजल से पहले ना दो अशार एक मतलब, और वो मैंने अरे मुशारे में आप ही के वहां पढ़ा हुआ है। और क्या है कि मादर पिदर की पहुंच से आजाद हो गए, मादर पिदर की पहुंच से आजाद हो गए बेटे, जो सारे साहबे औलाद हो गए, हाय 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 हाय, बेटे जो सारे साहबे औलाद हो गए। दूसरा शेर है कि मुझसे गुरेज पा ही रहा मेरा चारा घर, क्या कहने क्या कहने, मुझसे गुरेज पा ही रहा मेरा चारा घर, हीले बहाने कितने ही ईजाद हो गए, हाय हाय, हीले बहाने कितने ही ईजाद हो गए, वाह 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 वाह, मुझसे गुरेज पा ही रहा मेरा चारा घर, हीले बहाने कितने ही ईजाद हो गए, वाह। और गजल गजल के चंद अशआर हैं, मतला पेशे खिदमत है कि ये मेरी जरा आजी देखिएगा जी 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 जी, कि कब कहां खुद को खुश बयां लिखा, आहा, आहा। कब कहां खुद को खुश बयां लिखा, जो भी लिखा है राय गां लिखा, आहा, क्या कहने, वाह क्या कहने, वाह वाह। कब कहां खुद को खुश बयां लिखा, जो भी लिखा है राय गां लिखा, क्या कहने। और शेर देखिए कि जा को रखा वबाल में हरदम, जा को रखा वबाल में हरदम, हाल दिल को जहां जहां लिखा, जा को रखा वबाल में हरदम, हाल दिल को जहां जहां लिखा। और शेर देखिए कि मैं किसी तौर भी नहीं गाफिल, क्या कहने, मैं किसी तौर भी नहीं गाफिल, दुश्मनों को भी राजदान लिखा, क्या अच्छा है क्या अच्छा है, दुश्मनों को भी राजदान लिखा। और शेर देखिए कि तेरी कुर्बत में तेरे पहलू में,
नसीम भाई, ये लहजे का शेर है कि तेरी कुर्बत में तेरे पहलू में हमने तो खुद को नातवा लिखा। आए, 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 आए। तेरी कुर्बत में तेरे पहलू में हमने तो खुद को नातवा लिखा। क्या कहने। और शेर देखिएगा कि गुर्बते शब में बैठकर अक्सर गुर्बते शब को गुर्बते शब में बैठकर अक्सर तेरे साये को कहकशां लिखा। हाय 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 हाय। गुर्बते शब में बैठकर अक्सर तेरे साये को कहकशां लिखा। और शेर देखिएगा कि ख्वाब है या कोई ख्याल मेरा, ख्वाब है या कोई ख्याल मेरा, तेरी नुदरत को बेकरां लिखा। तेरी नुदरत को बेकरां लिखा। और मक्ता मक्ता की जहमत दे रहा हूं कि तेरे जाने के बाद याद आया। नसीम भाई, तेरे जाने के बाद याद आया, क्यों ना मैंने कोई निशान लिखा। क्यों ना मैंने कोई निशान लिखा, कब कहां खुद को खुश बयां लिखा, जो भी लिखा है रायगा लिखा। बहुत जी आपकी मोहब्बतों को सलाम। क्या कहने कामरान नजीर भाई, मैंने बड़ी टेक्निक से आपकी गजल सुनी है तमाम माइक बंद करके, और मैं चाहता था कि आपका कलाम जो है पहुंच जाए और मैं माइक खोल खोल कर दास से नवाज रहा था। जबरदस्त माशाल्लाह, जबरदस्त कलाम, बहुत खूबसूरत कलाम। और अब हम बढ़ेंगे, राणा इफ्तिखार अहमद साकिब हमारे साथ स्वीडन से मौजूद है, एक और मुनफरिद लहजे का शायर। मैं दरख्वास्त गुजारूँ राणा इफ्तिखार अहमद साकिब से के कलाम शामिल इशारा। बहुत बहुत शुक्रिया नसीम भाई, आपने ज़्यादा तारीफ कर देते हैं हमेशा। मैं तो तालिब इल्म हूँ, एक आपके लिए एक मोहब्बत भरी गजल पेश करता हूँ। जी जी जी। अच्छा, वो आपका आपका वो जो एक सवाल था वो मुझे मिल गया। जी जी। उस सवाल के लिए मैं बस इतना कहूँगा आपको कि देखें, बहूर जो है वो 23 के करीब राइज बहूर हैं, और हर बहूर जहाफ के बाद हर बहूर की जो जो अरकान है उसके अंदर तोड़ फोड़ होती है, तो वो बहर की शाखें बन जाती है। तो किसी बहर की 9 शाखें हैं, किसी की 10 हैं, किसी की 8 है, किसी की 7 है, इस तरह तकरीबन ये 177 शाखें बन जाती है बहूर की। तो जैसे रमल में या इसमें आपने बहर जदीद मुसद्दस की मुझे बात की, तो उसका जो आखिरी रुकन है, आखिरी रुकन है वो बाकायदा तौर पर जहाफ के बाद तब्दील होता है, तो कहीं वो रुकन जो है मुस्तफ़इलुन में भी चला जाता है। अच्छा, मुस्तफ़इलुन में क्या आ जाती है बात के दो सबब खफीफ होते हैं और एक वतद मिलके मुस्तफ़इलुन बनता है। तो ये क्योंकि आखिरी रुकन जो है वो मुस्तफ़इलुन में आ रहा है, तो ये इसका जो इलुन है ना वो ज़हाफ़ के बाद आया है, ज़हाफ़ की सूरत के बाद ये आया है। तो इसमें होता ये है कि इसमें कलाम इसलिए जो हमारे जय शोरा ने नहीं किए, वो हर जो हमारे जय शोरा थे वो क्या करते थे कि अपने रिदम पर कलाम कह रहे होते थे, अपने जो उनका एक वो था वो ख्याल पर रिदम कलाम कह रहे होते थे। और आज का दौर ऐसा है जो बहर सामने रख के कलाम कह रहे हैं लोग क्या कहते हैं, जब बहर सामने रख के आप कलाम कहोगे तो उस बहर में डालोगे तो वो कागज का फूल बनेगा वो। अच्छा, बहुत सी बहूर ऐसी हैं उर्दू अदब में, इसमें हमारी जो 23 बहरें जो है इसमें बहुत सी बहूर ऐसी हैं जिसके अंदर फासला है, यानी कि फासला एक बड़ा चार मुतारिक लफ्ज और पांचवा साकिब, ये फासला, तो फासला इतना बड़ा लफ्ज उर्दू में मौजूद नहीं है, तो वो बहूर जो है वो अरबी शायरी के लिए मख्तस हो गई है, यानी कि अरबी के अंदर वो बड़े लफ्ज मौजूद है इसलिए वो बड़े लफ्ज उस शायरी में आते, तो वो फासला जो है वो उसके अंदर आ जाता है। फासले की भी दो इकसाम है, एक फासला कुबरा एक फासला सुगरा। फासला सुगरा उर्दू शायरी के अंदर कहीं कहीं आपको दिखाई देगा, जैसे फ़ाइलातुन में फ़ाइलातुन है ये फासला है, यानी यक हरफी लफ्ज जो है उर्दू शायरी का जो यक हरफी है पा ता का दा, ये जो लफ्ज आते हैं उर्दू में यक हरफी लफ्ज आते हैं
वो सबब वतद मजमू के साथ मिलकर फासला बना देते हैं, तो यहाँ ये फासला आता है। तो कहने का मकसद ये है कि बहूर तो हैं, सारी बहूर हैं, ये राइज हैं, सारी मुस्तमिल भी हैं, कुछ अरबी शायरी में कुछ उर्दू शायरी में। शोरा कराम ने उन बहूर पर ज्यादा तबा आजमाई किए जो उनकी अपनी रूह की, उनकी अपने एक अल्लाह तबारक तआला ने जो उनको रिधम दिया उसमें। आप भी देखेंगे कि आप अपनी शायरी को या मैं अपनी शायरी को देखूंगा तो कुछ मखसूस बहूर होती हैं जिसमें मेरा कलाम बरजस्ता होता है और वो अच्छा लग रहा होता है, और बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जो हम जोड़ तोड़ कर बना रहे होते हैं तो फिर उसमें एक आर्टिफिशियल पन आ जाता है। तो ये कहना वो नहीं होगा कि अगर असाज़ा ने इन बहूर पर कलाम नहीं कहा तो ये बहरे राइज नहीं है, ऐसा नहीं है। बहूर तमाम है, आप हर इंसान का अपना एक रिधम है, कोई किस्में दस्तरस हासिल कर लेता है, कोई किस्में दस्तरस हासिल कर लेता है। असल बात ये होती है कि हम अपने ख्याल को खूबसूरती के साथ किस आहन में डाल रहे हैं, किस रिधम में हम उसको डाल रहे हैं। अब कामरान नजीर भाई ने गजल, इतनी खूबसूरत गजल हमारी समातों की नजर की, क्या खूबसूरत गजल थी जो कामरान नजीर भाई हमें हमारी समातों की नजर कर गए। अच्छा, इसी तरह राग हैं, राग भी मैं बात ये इस तरह कर रहा हूँ, इसलिए कर रहा हूँ बात की ज्यादा बातों के से थोड़ी सी बात निकाल कर। जैसे राग है, राग आप देखोगे कोई सुबह का राग है, कोई दोपहर का राग है, कोई ढलते सूरज का है, कोई चढ़ती रात का है, कोई डूबती रात का है। इसी तरह बहुत से गाने आप शाम को सुनोगे तो आप चैनल बदल लोगे, वही गाना अगर आपकी समाज में रात के किसी पैर आएगा तो आपको अच्छा लगेगा, क्योंकि वो उस राग का है जिस वक्त वो चल रहा है। तो यानी मैचिंग और अंडरस्टैंडिंग भी बहुत सी ज्यादा चीजें हैं। अब इसी तरह शायरी है, इसी तरह शायरी है, और इसी तरह बहूर है। तो तमाम बहूर जो है वो मुस्तमिल है, राइज है, और मगर ये है कि किसी में ज्यादा कलाम हुआ है, किसी में कम कलाम हुआ है। इसी तरह रुबाई को अगर आप देख लेंगे तो रुबाई एक मखसूस बैर के 24 अरकान में होती है। उस 24 अरकान को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है, 12 अखरब के और 12 अखरम के। अब रुबाई के बारे में ये कहते हैं, रुबाई के बारे में ये कहते हैं कि वतत खाए वतत को, सबक खाए सबक को, बाकी जो बचे वो आखिर में आए। यानी जो बाकी बच गया वो सिकंदर। रुबाई में अगर सबब है, अगर दो अरफी जुमला लफ्ज आ रहा है तो दो अरफी के साथ दो अरफी होगा, अगर तीन अरफी आ रहा है तो तीन अरफी के साथ तीन अरफी होगा। ये आप देख लीजिएगा रुबाई के 24 अरकान जो हैं, 12 अखरब के और 12 अखरम के, जो मफूलून से शुरू होते हैं या मफूल से शुरू होते हैं, उसमें यही होगा कि वतद के साथ वतद आ रहा होगा और सबब के साथ सबब आ रहा होगा, और आखिर में या वतद बचेगा या सबब बचेगा। इसलिए रुबाई को लंगड़ी बहर भी कहा जाता है। तो ये सारी सिचुएशन है, मगर जो राइज बहर है, बहूर जो है, मैं ये कहता हूँ कि दायरों से निकलकर बहूर बनती हैं, और जो दायरे के अंदर शामिल हैं वो बहूर कहलाती हैं, और राइज बहूर कहलाती हैं, और जो दायरे से बाहर हैं, जो जैसे बहुत से लोग नई इजरा कर रहे होते हैं, नई बहूरें मुतारिफ करा रहे होते हैं, मगर वो खाम ख्याली में है क्योंकि वो किसी दायरे से नहीं निकल रही होती, वो अपने तौर के ऊपर उन्होंने बनाई हुई होती हैं, और वो उसको जो भी नाम दे दें वो नाम दे देते हैं, मगर वो कहीं ना कहीं 171 अरकान में, एक तो जो बहूर की जो 177 शाखें उसमें कहीं ना कहीं वो वजन मौजूद होता है। बहरहाल आपका कहना था कि ये इसमें अगर जय्यद शोरा ने कलाम नहीं कहा तो ये मुस्तमिल नहीं है, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप की रिदम आपका कभी मिजाज बनता है उस तरह से, या आपके अंदर की वो सुर उजागर होती है, आप उसके अंदर अगर अपनी सोचों को अल्फाज का पहरन देते हैं और कोई खुशनुमा लिबास किरदार पे बनता है तो मैं समझता हूँ वो राइज है। तो इसलिए जो है बिला खुटके जो है इफ्तिखार भाई आप लिखें कहें, और हर जो जो चीज रिदम के अंदर है, मैं कह रहा हूँ कि वो चीज मीटर में है, वो चीज बहर में है, और नाम कुछ भी हो मगर क्या है कि एक रिदम के अंदर है और वो खूबसूरती पैदा करती है। और ज्यादा मजीद अगर हम उरूज के इसके चक्रों में पढ़ेंगे तो हम अपनी शायरी से भी जाएंगे। जी जी, नहीं बेशक आपने बहुत बजा फरमाया, और मैं तो समझता था जो आप कह रहे हैं कि ये बाकी जितनी ये 30-40 जो बहूर हैं उसमें आप लिख सकते हैं, और लेकिन ये बात आपकी बजा है कि उसमें अगर आप जबरदस्ती अपने अल्फाज को किसी बहर में ठूसेंगे तो फिर वो बेसाख्तगी उसमें वो नहीं आएगी, अरमानी नहीं आएगी। तो असल में ये सवाल इस तरह से उठा था कि प्रोफेसर साहब, मैंने एक वो जो लिखी थी एक दो गजलें इस बहर में जो मैंने आपको लिखी हैं, तो उन्होंने ये फरमाया था कि ये जो है हमारे जितने भी उस्तादा शुरा हैं, मीर गालिब फैज़ और जितने भी हैं सबका नाम आप क्या बताना, तो वो मतलब ये उन्होंने किसी ने भी इस बहर में कोई गजल नहीं लिखी है, तो इसलिए यानी उनके मौलवियाना जबान में यानी हराम है आपके।
आप उनसे कहना, आप उनको ये कहते हैं भाई देखें जो काम उन्होंने छोड़ा था वो मेरे लिए ही छोड़ा था, अब जो मैंने गजल कह दी तो आप मुझे भी उनमें शामिल कर लें, आपने ये जवाब देना था। इसलिए ये सवाल उठा था मैंने कि आप माशाल्लाह ज्यादा मुताले है आपका और इसमें काफी आप देखते भी हैं और आप लिख भी रहे हैं उसमें जो पुराने हमारे हैं उनकी जमीनों में, इसलिए मैंने कहा मैं आपसे से पूछूं आप इस बारे में क्या फरमाते हैं। नहीं नहीं देखें मैंने एक मेरा ख्याल है कि मैंने बिल्कुल एक उसका मुफस्सिल जो एक जामा जवाब है मुझे दिया और बहरहाल आप अगर कह सकते हैं तो आप कहें, कोई रोक टोक नहीं है, कोई कुछ नहीं है और ये है तो सही और ये वजन भी है और ये औजान भी है। इस बहर का नाम भी बता दूं, बहर जदीद मुसद्दस इसको कहते हैं, उनके नॉलेज में ये बात भी दिया जाएगा कि ये बहर जदीद मुसद्दस की एक जात है और इसमें हम कह सकते हैं और कहेंगे और अगर हमारे में दम होगा तो हम इसमें मजीद अच्छा कहेंगे। राना इफ्तिखार अहमद साकिब हमारे दरमियान मौजूद है, मैं चाहूंगा कि कलाम शामिल मुशायरा करें। डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी भी हमारे साथ हैं, काफी समर भी हैं, हम राना इफ्तिखार को समाप्त करेंगे, काफी समर को समाप्त करेंगे और डॉक्टर अहमद अली बरकी अजमी पर अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। आज हम चाह रहे हैं कि कम से कम वक्त के अंदर हम अपने मुशायरे को समेट सकें। राना इफ्तिखार अहमद साकिब जी, शुक्रिया शुक्रिया नसीम भाई। तो अर्ज करता हूँ गजल के चंद अशआर। जी जी। सुराही में दिल की टपकती मोहब्बत, सुराही में दिल की टपकती मोहब्बत, ख्यालों के अंदर धड़कती मोहब्बत, सुराही में दिल की टपकती मोहब्बत, ख्यालों के अंदर धड़कती मोहब्बत, महक गुल बदन की रची है हवा में, महक गुल बदन की रची है हवा में, मेरी सांसों में है महकती मोहब्बत, दोबारा पढ़े, महक गुल बदन की रची है हवा में, मेरी सांसों में है महकती मोहब्बत, शुक्रिया। और अंधेरों के दिल में खटकती बहुत है, क्या कहने, अंधेरों के दिल में खटकती बहुत है, चिरागों की लौ में चमकती मोहब्बत, अच्छा है, अंधेरों के दिल में खटकती बहुत है, चिरागों की लौ में चमकती मोहब्बत, शुक्रिया शुक्रिया। और सबा दे रही है यूं फूलों को झूले, सबा दे रही है यूं फूलों को झूले, कली के जिगर में चटकती मोहब्बत, क्या कहने, क्या कहने, शुक्रिया। सबा दे रही है यूं फूलों को झूले, कली के जिगर में चटकती मोहब्बत, और दरख्तों पे बैठे हैं दो दो परिंदे, दरख्तों पे बैठे हैं दो दो परिंदे, परिंदों के दिल में चहकती मोहब्बत, दरख्तों पे बैठे हैं दो दो परिंदे, परिंदों के दिल में चहकती मोहब्बत, और घटाले की आई है बरखा, घटाले की आई है बरखा सुहानी, फलक से यूं टप टप खनकती मोहब्बत, क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, घटाले की आई है बरखा सुहानी, फलक से यूं टप टप खनकती मोहब्बत, और अदाओं में रखता है बरके तजल्ली, अदाओं में रक्सा है बरके तजल्ली, अदा दर अदा है मटकती मोहब्बत, अदाओं में रक्सा है बरके तजल्ली, अदा दर अदा है मटकती मोहब्बत, और मक्ता पे शिखदमत है कि यूं शानों पे उनके मेरा सर है साकिब, यो शानों पे उनके मेरा सर है साकिब, नशा है नशे की मोहब्बत, यो शानों पे उनके मेरा सर है साकिब, नशा है नशे में बहकती मोहब्बत, सुराही में दिल की टपकती मोहब्बत,
ख्यालों के अंदर धड़कती मोहब्बत, बहुत बहुत हाय ख्यालों के अंदर धड़कती मोहब्बत, फहूलुन फहूलुन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया राणा इफ्तिखार साकिब भाई, फहूलुन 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 फहूलुन, तेरे साथ देखी है चलती मोहब्बत, फहूलुन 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 फहूलुन, क्या कहने राणा इफ्तिखार अहमद साकिब, बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समाज कर रहे थे स्वीडन से। और अब हम चलेंगे काविश समर हमारे साथ मौजूद है, काविश समर भाई से दरखास्त गुजारों के कलाम शामिल है मुशायरा करें, फिर इंशाल्लाह डॉक्टर अहमद अली बरकी आजमी से हम कलाम भी सुनेंगे, सदात की गजल भी सुनेंगे और अपने मुशायरे का इख्तिताम करेंगे। जी काविश समर भाई जी, हजरत एक मतलब और एक शेर, एक गुलों की शाख पे तुम तितलियां न छू लेना, गुलों की शाख पे तुम तितलियां न छू लेना, शिकायतों से भरी टहनियां न छू लेना, और शेर देखे इसमें कि तुम्हारे हाथ में छाले ही न पड़ जाएं कहीं, तुम्हारे हाथ में छाले ही पड़ न जाएं कहीं, तुम अपने हाथ से बस तितलियां न छू लेना, तुम अपने हाथ से बस तितलियां न छू लेना। और एक एक कथा और देखें कि ये जो टूटे हुए मिट्टी के कटोरे हैं सनम, ये जो टूटे हुए मिट्टी के कटोरे हैं सनम, आप छू ले तो यही जाम भी हो सकते हैं, ये जो टूटे हुए मिट्टी के कटोरे हैं सनम, आप छू ले तो यही जाम भी हो सकते हैं, एक नया बाब हो उल्फत की भी रामायण में, एक नया बाब हो उल्फत की भी रामायण में, लक्ष्मण आप तो हम राम भी हो सकते हैं, लक्ष्मण आप तो हम राम भी हो सकते हैं। गजल का मतलब देखें कि गोया खफा है चांद तो रूठी सी चांदनी, गोया खफा है चांद तो रूठी सी चांदनी, तेरे बगैर लगती है फीकी सी चांदनी, गोया खफा है चांद तो रूठी सी चांदनी, तेरे बगैर लगती है फीकी सी चांदनी। और शेर देखें, आंखों के आसमां से गिरी ओस रात भर, आंखों के आसमां से गिरी ओस रात भर, दिल की जमीन पर लगे गीली सी चांदनी, वाह आंखों में आंसुओं के समंदर उतर गए, आंखों में आंसुओं के समंदर उतर गए, महसूस फिर हुई मुझे धुंधली सी चांदनी, वाह वाह वाह। और शेर देखे कि एक ख्वाब टूटने पे वो मातम था जहन में, एक ख्वाब टूटने पे वो मातम था जहन में, आंखों के सहन में मिली पीली सी चांदनी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक ख्वाब टूटने पे वो मातम था जहन में, आंखों के सहन में मिली पीली सी चांदनी। और ये शेर भी देखें, जब से है नफरतों का गहन दिल के चांद पर, जब से है नफरतों का गहन दिल के चांद पर, हरसू अदावतों की है काली सी चांदनी, क्या क्या हरसू अदावतों की है काली सी चांदनी। और मकता देखें इसमें कि दिलकश बहुत है कीमती कालीन से समर, दिलकश बहुत है कीमती कालीन से समर, आंगन में एक गरीब के मैली सी चांदनी, क्या करें, दिलकश बहुत है कीमती कालीन से समर, आंगन में एक गरीब के मैली सी चांदनी, गोया खफा है चांद तो रूठी सी चांदनी, तेरे बगैर लगती है फीकी सी चांदनी। जरा नवाजिया जनाब, क्या कहने काविश समर, बहुत खूबसूरत कलाम हमारी समातों की नजर कर रहे थे। और अब हम मौजूद अदबी फोरम के जरिए तमाम मुशायरा नंबर 475 उसके इख्तिताम की जानिब बढ़ रहे हैं। डॉक्टर अहमद अली बरकी आजमी दिल्ली हिंदुस्तान से हमारे साथ मौजूद है, डॉक्टर अहमद अली बरकी आजमी से दरख्वास्त गुजारूँ के कलाम शामिल मुशायरा करें और सदारती कलाम भी हमारी समातों की नजर करें। जी डॉक्टर अहमद, बहुत बेवादा न आया तो आंख भराई,
वो हुक्म बेवादा न आया तो आग भर आई, मुझे तमाशा बनाया तो आग भर आई, मुझे तमाशा बनाया तो आग भर आई, सजा के रखता था पलकों पे जिसको मैं अक्सर, सजा के रखता था पलकों पे जिसको मैं अक्सर, नजर से उसने गिराया तो आंख भर आई, नजर से उसने गिराया तो आंख भर आई, हमेशा करता था मेरी जो नाक बर्दारी, हमेशा करता था मेरी जो नाक बर्दारी, उसी का नाद उठाया तो आंख भर आई, उसी का नाद उठाया तो आंख भर आई, जिसे समझता था मैं दिल नवाज जब उससे, जिसे समझता था मैं दिल नवाज जब उससे, सुकून कल्ब न पाया तो आंख भर आई, सुकून कल्ब न पाया तो आंख भर आई, शुक्रिया। वो मुझसे भरता था दम दोस्ती का लेकिन जब, वो मुझसे भरता था दम दोस्ती का लेकिन जब उर्दू से हाथ मिलाया तो आंख भर आई, उर्दू से हाथ मिलाया तो आंख भर आई, न था कि वह मुगमा मुझको बुलाएगा, न था कि वह मुगमा मुझको वो बुलाएगा, अचानक उसने बुलाया तो आंख भर आई, अचानक उसने बुलाया तो आंख भर आई, नहीं है शिकवा कोई दुश्मनों से ऐ परकी, नहीं है शिकवा कोई दुश्मनों से ऐ परकी, फरेब दोस्त से खाया तो आंख भर आई, फरेब दोस्त से खाया तो आंख भर आई, वो हब बेवादा ना आया तो आंख भर आई, मुझे तमाशा बनाया तो आग भर आई। क्या कहने डॉक्टर अहमद, बहुत खूब जबरदस्त, बहुत शानदार गजल माशाल्लाह, बहुत जबरदस्त जी। मौजे सफर की बदमराइयां एक तारीख साज कारनामा है जो आप इधर से लिख जाने काबिल है, इसके लिए मैं नसीम शेख भाई को कई नकल से बहुत बात पेश करता हूँ। कोरोना माहौल में जिस तरह से इन्होंने 475 मुशायरे अब तक किए और इससे पहले जो बाकायदा नशिस्तें हुआ करती थी फिलपति, उसमें 308 मुशायरे मजीद शामिल कर लें आप जो है, इस तरीके से हजारों मुशायरे करना जो है और सबके बस की बात नहीं है, और ये वाकई बहुत बड़े दिल गुर्दे काम है आपने जो कार्य नुमाया अंजाम दिया है, और मैं चाहता हूँ कि वाकई इसको जो है ये तमाम वीडियोस जो है एक जगह जो है घुमाए, उसको एक सीडी बना के उसको बनाया जाए, और जो इससे पहले जो मुशायरे की गजलें हैं जो 308 मुशायरे हुए, अगर उसको भी तरतीब देकर किसी तरह मुझे सफल या किसी और नाम से अगर उसको जो है महफूज कर लिया जाए तो बहुत बड़ा कारनामा होगा और कई जिल्दों में किताब हो जाएगी जो है, और इस तरीके से मतलब जो है बहुत तकरीबन मैंने इतनी गजलें लिखी है कि मेरा एक मजमूआ हो सकता है इस तरीके से, मुख्तलिफ लोगों का भी कर सकते हैं, अलग अलग भी कर सकते हैं, मतलब जो है बहरहाल जो है इसमें हम जो जितनी जो मदद कर सकते हैं हम लोग उसमें शामिल रहेंगे, लेकिन ये काम हो जाना चाहिए, एक सरमाया हो जाएगा, अल्लाह ताला करम करेगा अपना जी। बहुत बहुत मुबारकबाद और ये कामयाब तरीन महफिल है, 475 मुशायरे करना जो है ये मामूली बात नहीं है, मतलब जो है और जिस तरीके से आपने इसको किया वक्त निकाल के, मतलब जो है ये बहुत बड़ी बात है, मतलब अल्लाह आपको इसका अजर अता फरमाए, जज़ाए खैर अता फरमाए, आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। डॉक्टर साहब ये तो ये मौजज़ा है ये नसीम भाई का जो इतना है। जी जी बहुत बहुत बड़ा काम, एक तारीख साज कारनामा है जिसे बुलाया जा सकता है जी, बड़ी मोहब्बत और इसकी कोई नजीर नहीं है आज तक, मतलब जो है इस तरीके से एक मुशायरे दो मुशायरे करे ना जो है, लेकिन वो भी वीडियो मुशायरे इस तरीके से, मतलब तो वो यूट्यूब पर रहना उसका तमाम जो मुख्तलिफ 20-25 फोरम में ग्रुप में उसका नशर होना जो है ये बहुत बड़ी बात है, मतलब और ये एक गरम कद्र कीमत है इल्म अदब की, मतलब जो है खुदा करे कि ये सिलसिला कायम दायम रहे, बहरहाल जितना हुआ अब वो हम लोग जो है अब बढ़ रहे हैं, बहुत करीब हैं 500 मुशायरे के लिए, 475 हो गए, धीरे धीरे इंशाल्लाह इसका जश्न मनाया जाएगा, और मैं इंशाल्लाह मुबारक हो जी, मुबारक हो नसीम भाई, मुबारक आपको, साहब देखो भाई सब तो कई देखे मेरे सामने नहीं थे वरना जब सुनाता जाए,
بے شک میں بہت زیادہ مبارکباد کے مستحق ہیں نسیم بھائی اور بالکل کسی نے میں نے آج تک نہیں دیکھا اتنا زیادہ کام کسی نے کیا ہو توصیف سے بالا تر ہے توصیف سے بالا تر ہے یہ کارنامہ جو ہے اچھا ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے ذرا تھوڑی سی میں بھی عرض کروں گا کہ میں نے تقریباً میرے پاس وہ نمبر موجود ہیں میں نے کوئی تقریباً 100 سے 150 مشاعروں میں میں نے شرکت کی اور یقین کریں کوئی 40 یا 50 غزلیں جو ہے نا ابھی میری چوتھی کتاب چھپ رہی ہے انشاءاللہ مارچ اپریل تک تو تقریباً 20 سے 30 یا 40 غزلیں جو ہے نا موج سخن کے حوالے سے میں نے لکھی ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے بہت بڑا کارنامہ ہے میری رقم 300 سے 300 غزلیں ہوں گی ایک چیری مجموعہ آ سکتا بالکل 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 اس کو بہت انتخاب بھی کیا جا سکتا ہے اس کا جو ہے بہت بڑی کاوش ہے جن کی بہت بڑی ایک گروپ ہے یہاں پر جو ہے فیس بک پر عمر جاوید خان کا ایک زمین کئی شاعر اس میں فرض کیجیے ایک زمین میں 10 لوگوں نے لکھا جو ہے میر نے لکھا غائب نے لکھا سودان نے لکھا تو سب کا کلام جو ہے یکجا یکجا کر کے وہ جو ہے اور بڑے بہت بہت زیادہ اس کے ایک سال کا ایک البم بنا دیا جائے اس میں تمام محفوظ کر دیا جائے تو وہ محفوظ ہو سکتا ہے اس طریقے سے البم کی شکل میں وہ یکجا سب ہو جائے گا آواز کٹ رہی ہے جی کچھ ریکارڈ ہمارے دوستوں کی وجہ سے گایا ہوا تھا بہرحال بہت کچھ ہمارے پاس موجود ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو کتابی شکل میں لانے کی بھرپور کوشش کریں گے موجود سخن ادبی فورم کے زیر تمام مشاعرہ نمبر 475 ہم نے ڈاکٹر احمد علی برقی ازمی سے صدارتی کلام بھی سماعت کیا اور ڈاکٹر صاحب نے صدارتی خطبے میں بہت خوبصورت گفتگو کی اور دوران نشریات دوستو ہمارا سلسلہ جو ہے مشاعرے میں بہت سے احباب کا انٹرنیٹ کی وجہ سے منقطع ہوا بہت سے احباب اپنا کلام شامل نہیں کر سکے بہت سے احباب وقت پر نہیں پہنچ سکے انجینئر سقی سرمد شکر ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں مگر بہت تاخیر سے تو ہم جو ہے دعا جو ہے وہ اس میں شامل کریں گے انجینئر سقی سرمد کو اور یہ سعادت حاصل کرتے ہیں اور یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں ان کے لفظوں میں برکت ڈالے اور ہاں یہ دعائیں جو ہیں وہ قبول و منظور ہوں موجود سخن ادبی فورم کے زیر اہتمام مشاعرہ نمبر 475 اپنے اختتام کو پہنچا دوران نصیحت کوئی غلطی کوتاہی خامی کوئی ایسی بات جو آپ کے دلوں پر گراں گزری ہو تو دست بدستہ معافی کا طلبگار ہوں دوستو جشن موجود سخن 10 روزہ آج اختتام کو پہنچا اب ہم ایک دو دن آرام کریں گے اور پھر اس کے بعد ترہی مشاعرے کے لیے ہم جو ہے وہ مصرع دیں گے منگل کو اب ہماری نشریات ہوگی ترہی نشریات ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ ترہی مشاعرہ ہوگا بروز منگل اور پھر مشاعرہ ہوگا میں اب جو احباب ہیں انہیں مدعو کرتے وقت مصرع طرح انہیں بھیج دوں گا اور ہم چاہیں گے کہ وہ احباب ہی شامل ہوں جنہیں ہم نے مصرع بھیجا ہے یا جو کیونکہ ہم موجود سخن کے جو ترہی مشاعرے کرتے ہیں اس میں صرف ترہی غزلیں ہی ہوتی ہیں اور میں اس بار چاہتا یہ ہوں کہ موجود سخن کا جو ہم نے معیار برقرار رکھا ہے وہ معیار بھی قائم رہے اور یہ تسلسل بھی پیار محبت ہوں مصرع طرح کیا ہوگا ابھی ابھی دیکھا نہیں ہے نکالتا ہوں کوئی مصرع پھر میں نکال دوں گا تو دوستو کوئی اچھا رہے گا جی میں ادبی فورم کے زیر اہتمام مشاعرہ نمبر 475 اپنے اختتام کو پہنچا رانا افتخار ثاقب کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں ڈاکٹر احمد علی برقی ازمی کا بھی کامنا نذیر کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں سفی سرمد دست دعا ان شاء اللہ تعالیٰ بلند کریں گے کچھ ہی دیر میں اپنے میزبان نسیم شیخ کو اجازت دیجیے اپنا بہت خیال رکھیے کانستے رہیں مسکراتے رہیں کھیل کھلاتے رہیں اللہ حافظ شب بخیر فی امان اللہ انجینئر سفی سرمد سے درخواست گزاروں دست دعا بلند بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا طبیبنا مولانا محمد و بارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین
ربنا آتینا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا کریم یا رب العالمین یا الہ العالمین ہماری خطاؤں کو ہمارے گناہوں کو درگزر فرما یا رب العالمین ہم پر رحم کا فضل کا کرم کا معاملہ فرما الہ العالمین تیرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا واسطہ ہم تمام کی دعاؤں کو قبول و منظور فرما جو مانگا گیا وہ بھی عطا فرما جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو شفائے کلی عطا فرما جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو روزی کے طلبگار ہیں ان کو حلال روزی عطا فرما جو روزگار پہ ہیں ان کی روزگار میں برکت عطا فرما یا رب العالمین ہم کو تیرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ واہل بیتہ واحبابہ واولیائی اجمعین سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم